on entrepreneurship. I take this golden opportunity to welcome our chief guest, the founder of Lemon's Idea, Entrepreneur Startup Contest and Lemon School of Entrepreneurship, Sri Deepak Maneria, sir. The guest from Startup Support Unit, Department of Industry, Bihar, Mr. Manish Kumar Ranjan, sir. The representative from different district industry center of Bihar. The conveyor of today's program, the founder of Health Grid and Startup Zone, Mr. Prince Subham, sir. And all coordinator and members of Vavin Startup Sale of Bihar. We are honored and privileged to have you all here today. Now, I would like to introduce our second host of today's program, Ms. Rashmi Priya. Good morning, everyone. I'm Rashmi Priya, the second host of this program. Today, we are embarking on a journey of innovation, creativity, and entrepreneurial spirit. Brought to you by HealthCred Initiated Startup Zone in collaboration with Lemon School of Entrepreneurship, Startup Support Unit, Startup Bihar, Department of Industry, Government of Bihar, District Industry Centers, and Vibrant Startup Cell of Bihar. So without further ado, let us dive into the enriching and enlightening journey. With great honor, we would like to welcome Sri Deepak Maneria, sir, founder and chief mentor of Lemon's Idea, Entrepreneur Startup Contest, Lemon's School of Entrepreneurship. Deepak, sir, is a startup mentor, investor, motivator, trainer, and changing agent for education and learning. Since 2013, he has mentored, guided, trained, advised, invested more than 10,000 plus entrepreneurs and supported over 750 plus ventures and brands. During his journey of Lemon through contributions at Lemon's Idea, Lemon's School of Entrepreneurship, Entrepreneur Startup Contest, and Lemon's Gurukul. Deepak, sir, is regular speaker, has done 5,000 plus live pitch and 150 plus appearance in various national media platforms on entrepreneurship. A gracious welcome to you, sir. Thank you so much. Okay, so am I supposed to speak now? Yes, sir, you can start. Yes, sir. Okay, thank you so much. Very, very good morning, all of you. Sabhi ko mera bhavapurna namaskar. I'm happy to be part of this interesting initiative from the land of Bihar. Thank you, love. Thank you, Rashmi, for hosting the program today. Also would want to thank Prince. We've been our Lemon ambassador. I know him for long, so I'm sure you would be doing a wonderful job as part of your startup HealthCred. So thank you so much, Prince, for remembering us on this special day. Also would want to thank the other organizers, Startup Zone, and other startup cells from various colleges in Bihar as well as Startup Bihar for this wonderful and much needed program to nurture what we are imagining India at 2047, that is Viksit Bharat. Thank you, everyone. I also would want to mention Manish Ranjanji here, who is also joining with me as part of this program. So happy to be part of this program, exciting. I know it's online, but we'll try to do whatever best justice possible for whatever time that we're going to spend for about next hour or so. So I'm going to talk about few aspects of entrepreneurship. And meri koshish ye rahegi ke main bhasha ka prayog Hindi aur English dono mein karna chahunga. क्योंकि हमारे जब कुछ बातें दिल से निकलती हैं तो स्वाभाविक है हिंदी भाषा का में होना ज़्यादा अच्छा है और कुछ शब्द ऐसे हैं जो एंटरप्रेन्योरशिप और स्टार्टअप वर्ल्ड से जुड़े हुए हैं तो कुछ अंग्रेजी के शब्द भी मैं आपके सामने रखूँगा. सो थिंक लेट मी स्टार्ट विथ कि सो किसी भी विषय को समझने के लिए मुझे लगता है कि
चार पांच बहुत फंडामेंटल सवाल होते हैं, तो हम इन सवालों को एक के बाद एक लेते चले जाएंगे। और मैं लव सिन्हा जी से और रश्मि से निवेदन करूंगा कि जितना संभव हो हम इस प्रोग्राम को अगर इंटरैक्टिव बना सके तो अच्छा रहेगा, क्योंकि ऑनलाइन के लिमिटेशंस हैं, बट स्टिल लेट अस सी व्हाट बेस्ट वी कैन डू फॉर द ऑडियंस हियर। उनके मन में जो भी सवाल हैं, उनके मन में जो भी कुछ जिज्ञासा है, मैं चाहूंगा कि हम उनको आई डू रिक्वेस्ट स्टार्टअप कपरा टू प्लीज म्यूट योर माइक प्लीज। सुरभि जी प्लीज म्यूट योर माइक। या आई थिंक ये थोड़े से ऑनलाइन के कुछ एक्सपीरियंसेस है जो हम काफी हद तक चुके हैं। दिस इज वन सिल्वर लाइनिंग बिकॉज़ ऑफ कोरोना एंड कोविड के हम लोग ऑनलाइन को हमने काफी हद तक एक्सेप्ट भी कर लिया है। तो मैं कह रहा था आपसे कुछ बेसिक सवाल होते हैं एक किसी भी विषय को समझने के लिए, तो हम इन बेसिक सवालों के हिसाब से चलेंगे। पहले हम समझेंगे कि व्हाट मतलब क्या, क्यों एंटरप्रेन्योरशिप क्यों चाहिए, क्यों होनी चाहिए। तीसरा सवाल हम लेंगे हु, कौन होता है एक एंटरप्रेन्योर। चौथा सवाल हम लेंगे जो रहेगा व्हेन, कब होना चाहिए, कब शुरू हो सकती है एंटरप्रेन्योरशिप का टाइमलाइन के आधार पे कुछ संबंध है या नहीं। और फिर हम लेंगे वेयर और लास्ट में लेंगे हाउ, कैसे किया जाए। सो ये चार पांच सवालों को हम अगले करीब 20 एक मिनट में मैं चाहूंगा कि हम इन चार पांच सवालों के ऊपर में कुछ चर्चा करें। एंड देन आई विल वांट टू मेक ओपन एंड वुड बी हैप्पी आपके मन के में जो भी जिज्ञासाएं हैं, सवाल हैं, उनके ऊपर में हम चर्चा करें, ऐसी मेरी मनसा रहेगी। सो शुरुआत करते हैं एंटरप्रेन्योरशिप। सो मुझे बेहद खुशी है कि पिछले करीब 7-8 सालों में एंटरप्रेन्योरशिप वर्ड की चर्चा काफी होने लगी है। मैं जब शायद कॉलेज में था, मतलब आप मेरा यकीन मानिए, करीब 25 साल पहले जब मैं किसी कॉलेज में पढ़ाई कर रहा था, तब मुझे एंटरप्रेन्योरशिप शब्द की स्पेलिंग नहीं मालूम थी। सो टू बी वेरी ऑनेस्ट, एंटरप्रेन्योरशिप वर्ड था जरूर, पर एंटरप्रेन्योरशिप वर्ड क्या है, इसका अर्थ क्या है, वो हमको तब हमारे समय पे नहीं मालूम था। एंड आई एम सो हैप्पी, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आजकल के युवाओं विथ सपोर्ट ऑफ पीपल लाइक प्रिंस शुभम एंड मनीष रंजन जी और जितने भी बहुत से ऐसे इनिशिएटिव्स हैं, वो आप लोगों को इस शब्द से ही नहीं रूबरू करा रहे हैं बट इसकी गहराइयों तक ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। सो आई रियली अप्रिशिएट, मैं सबका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ कि इस तरह के इनिशिएटिव्स, इस तरह के प्रोग्राम्स की बहुत आवश्यकता है। ऑनलाइन है पर आगे चल के हम चाहेंगे कि हम ऐसे प्रोग्राम्स काफ़ी और इंटेंसिव करें, काफ़ी और फिजिकल फॉर्मेट में करें, जहाँ पर कि शायद ट्रांसफॉर्मेशन भी हम बहुत कुछ अच्छा ला पाएंगे आप जैसे लोगों में। सो पहले हम सबसे पहले एंटरप्रेन्योरशिप शब्द, सो बहुत सारे ई हैं इस शब्द में, ई से भरा हुआ शब्द होता है एंटरप्रेन्योरशिप। सो ई बहुत कुछ चीजों से आप ई को रिलेट कर सकते हैं, और वही ई को पकड़ के हमने लेमन आइडियाज में हमारी जो पेडागोगी बनाई है कि एक एक कल्पना को, एक आइडिया को वास्तविकता में कैसे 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 कन्वर्ट किया जाए, सो इसको भी हमने 6E मॉडल बनाया है, क्योंकि ई जो अल्फाबेट है वो बहुत प्रोमिनेंट है एंटरप्रेन्योरशिप में। एंड मुझे लगता है कि बहुत से और शब्द ऐसे हैं जो अर्थ एंटरप्रेन्योरशिप का काफी अच्छे से समझा देते हैं। सो एक्सप्लोर पहला शब्द ई से शुरू होता है, नेक्स्ट शब्द शुरू होता है एम्पेथाइज, तीसरा शब्द शुरू होता है एक्सपेरिमेंट, चौथा होता है एग्जीक्यूट, पांचवा होता है इंजॉय और छठा होता है इवॉल्व। और ये 6E शब्द मेरे हिसाब से पूरी एंटरप्रेन्योरशिप को दर्शा देते हैं। हम इसके ऊपर और चर्चा करेंगे जैसे हम आगे बढ़ेंगे। सो मैं आप लोगों के समक्ष अभी हमारा करीब 10-11 साल का जो एक अनुभव रहा है,
थाउजेंड्स ऑफ एंटरप्रेन्योर्स के साथ में जुड़ा हूँ। मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली मानता हूँ कि मुझे ये अवसर ईश्वर ने दिया है कि मैं बहुत से एंटरप्रेन्योर्स के साथ जुड़ता हूँ, उनके काम में अपनी तरह से जो भी हो सकता है योगदान देता हूँ, उनकी जर्नी के साथ जुड़ता हूँ। और ऐसे बहुत से लोग हैं जो कुछ दुनिया में कुछ अद्भुत करना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हैं। ऐसे लोगों से मेरी मुलाकात होती है, मैं उनको जानता हूँ, पहचानता हूँ। ये मेरा बहुत अच्छा सौभाग्य है जो मैं मानता हूँ, और ये योग मुझे मिला है। और 10-15 साल से मैं इसको बेहतरीन रोज मैं इसको एंजॉय करता हूँ। आप जैसे लोगों से मिलता हूँ तो मुझे और ज्यादा प्रेरणा मिलती है कि ये काम, ये पागलपन, ये जो क्रेजी वर्क हम लोग लेमन पे करते हैं, उसको हम आगे चालू रखें। सो व्हाट इज एंटरप्रेन्योरशिप? सो मैं करीब 10 सालों में जो हमने काम किया है, हमारे पास करीब 50-60 घंटों का बहुत डीपर एक्सपीरियंशियल एंटरप्रेन्योरशिप ट्रेनिंग एंड मेंटरिंग प्रोग्राम है, जो कहीं भी किसी पुस्तक में नहीं मिलेगा, कहीं किसी वेबसाइट पर नहीं मिलेगा। दिस इज ऑल अनुभव के आधार पर, आप किस तरीके से खुद काम करके 6-7 दिनों में इस पूरी जर्नी को अनफोल्ड कर सकते हैं। वो पूरे अनुभव को मैं अगले 20-25 मिनट में आपके सामने रखने की एक छोटी सी चेष्टा करूंगा, कोशिश करूंगा। मुझे नहीं पता कि क्या इसमें मैं सफल हो पाऊंगा, बट मेरी कोशिश है कि हम इस समय में हम जो भी हम साथ में हैं, हम कुछ ना कुछ अच्छा यहाँ से लेके जाएं। सो एंटरप्रेन्योरशिप क्या होता है? सबसे पहली बात, इट्स अबाउट एक्शन। ये केवल सोचने वाला विषय नहीं है, केवल प्लानिंग करने वाला विषय नहीं है, केवल प्रबंधन वाला विषय नहीं है, केवल समझने के लिए पढ़ने का विषय नहीं है। इट्स ऑल अबाउट एक्शन। सो एंटरप्रेन्योरशिप इज एन एक्ट, इट्स ओनली अबाउट एक्शंस दैट ए पर्सन टेक्स। और ये एक्शन जब कोई व्यक्ति ले लेता है, तब उसको हम जो कुछ नाम से जानते हैं, वो नाम बिजनेस वेंचर हो सकते हैं, स्टार्टअप भी हो सकते हैं, सोशल इंटरप्राइजेस भी हो सकते हैं, ट्रेडिंग भी हो सकते हैं, किसी भी तरीके का व्यवसाय, बिजनेस को एक तरीके से हम एंटरप्रेन्योरशिप के नजरिए से देख सकते हैं। मैं जब पढ़ा नहीं मालूम था, हमको केवल एक चीज समझती थी कि बिजनेस धंधा, बहुत से लोग होते हैं जिनके नाम में अंबानी टाटा बिरला होता है, वो लोग कुछ इस कुछ अलग मिट्टी से बने होते हैं और उनका काम है व्यवसाय करना, बिजनेस करना। पर पिछले बहुत सालों में ये परिपेक्ष बहुत बदल चुका है, और अब हमारे नाम में वो सब सरनेम होने आवश्यक नहीं है, और कोई भी व्यक्ति इस तरीके की कोशिश और एक्ट कर सकता है। सो टू मी एंटरप्रेन्योरशिप इज अ वे ऑफ लाइफ, मेरे हिसाब लाइफस्टाइल डिसीजन है जो आपको अपनी जिंदगी के बारे में लेना है कि आप अपनी जिंदगी अगले 40-50 साल तक किस तरीके से गुजारना चाहेंगे। सो इट्स अबाउट लाइफस्टाइल, इट्स अबाउट वे ऑफ लाइफ, इट्स एन एक्शन, इट्स अबाउट ड्रीमिंग वेरी बिग, इट्स अबाउट कन्वर्टिंग योर ड्रीम्स इंटू रियलिटी। सपने सब देखते हैं, पर ये कुछ चंद 1-2% लोग होते हैं जो अपने सपनों को साकार करने के प्रति अपनी जिंदगी लगाने के लिए भी हिचकते नहीं हैं। सो एंटरप्रेन्योरशिप इज एन एक्ट वेयर यू पिक अप ए आइडिया और ए प्रॉब्लम दैट यू वांट टू वर्क अपॉन, यू टेक रिस्क, व्हाइल टेकिंग रिस्क यू कंटिन्यू विद दिस ज़ील टू बिल्ड सम काइंड ऑफ एन एंटरप्राइज, बिजनेस वेंचर, स्टार्टअप वेंचर, और इवन ए सोशल इम्पैक्ट इनिशिएटिव एज वेल। सो इस तरीके से कोई भी अगर काम करता है तो उसको हम एंटरप्रेन्योरशिप बोलते हैं। अगर मैं आपसे एक सवाल करूं कि आपके मन में प्रेरणा स्थान पे कौन व्यक्ति है, वो हु आर योर रोल मॉडल्स, कैन वी हैव सम रिस्पॉन्सेज इन द चैट बॉक्स? लव एंड प्रिया और रश्मि, कैन वी टेक सम रिस्पॉन्सेज इन द चैट बॉक्स, इज इट पॉसिबल? यस सर। So please, if we can have some responses कि आपके मन में प्रेरणा के स्थान पे आप किसको देखते हैं? Who are your role models? It could be anyone. Can we have some responses in the chat box, please? कि आपके role models कौन हैं आज की डेट में?
जोन से आप प्रेरणा लेना चाहेंगे, आप जिनके जैसा बनना चाहेंगे या वो जो भी कर रहे हैं आपको लगता है कि वो बहुत बेहतरीन है और आप भी अगर ऐसा कुछ अपने जीवन में कर सके तो आपको बहुत बहुत अच्छा लगेगा। कुछ अगर रिस्पॉन्स चैट बॉक्स में आ जाए तो बहुत मजा आ जाएगा, आनंद आ जाएगा और हम उन उन, उन रिस्पॉन्सेस के ऊपर कुछ आगे में चर्चा कर पाएंगे। एनी वन हियर कैन रिस्पॉन्ड, एनी वन फ्रॉम द ऑर्गेनाइजर्स ऑल्सो, इफ यू वॉन्ट टू feed some names in the chat box. Oh, Prince, come on. You are embarrassing me, Prince. Can I have some more responses, please? Prince को मैं जानता हूँ जब वो health related startup के बारे में करीब 3-1 साल पहले जब उनसे मेरी चर्चा होती और मुझे बहुत अच्छा लगा ये जान के कि वो अभी भी हमारे जैसे पागलपन में अभी भी लगा हुआ है। So this is something which is, I think, is required for any kind of an entrepreneur, which is to continue that pagalpan. Okay, we have some responses. Ratan Tata, yes. Can I have few more, please? Here, I can see so many wonderful people here, so many lovely faces that I can see on my screen. कुछ लोग अपने कक्षा में बैठे हैं, कुछ लोग शायद कैमरे के सामने हैं। जितने कैमरे ऑन हो सके मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, शिवम, रश्मि, लव, इफ यू कैन कीप योर कैमरा ऑन दैट इज गुड, सो दैट हमको ऐसा लगे कि हम कुछ लोगों से बात कर रहे हैं और ब्लैक स्क्रीन से बात नहीं कर रहे हैं। सो आई विल रिक्वेस्ट वेयर एवर पॉसिबल, लव, यस, यू आर द होस्ट, यू शुड एब्सोल्युटली बी सीन एंड विजिबल ड्यूरिंग द एंटायर सेशन। यू आर सच एन हैंडसम मैन, लव, अपना चेहरा दिखाओ सबको भाई। ओके, कैन आई हैव सम मोर रिस्पॉन्सेज प्लीज। रतन थाटा तो एक नाम आया है, कोई और एक दो नाम आ जाए तो बहुत अच्छा लगेगा। लव, व्हाट यू थिंक, कैन यू रिस्पॉन्ड, हु इज योर रोल मॉडल, लव? आई आल्सो वांट टू, एज बीइंग सर, आई एम अ स्काई लवर, सो आई फील दैट एलन मस्क इज माय रोल मॉडल इन व्हाट आई फील। एलन मस्क, ठीक है। रश्मि जी, आपका रोल मॉडल कौन है? कैन आई हैव सम रिस्पॉन्स फ्रॉम रश्मि ऑल्सो? Anyone else? Okay, fine. So there can be different names which I'm sure would be in your mind, but maybe you are not able to communicate because of many reasons which we all have seen since our childhood to the age where we are right now. So bahut se naam aapko aayenge, shayad kuch politicians ke honge, kuch naam businessman ke honge, kuch naam ho sakta hai Bollywood se sambandhit ho. अब्दुल कलाम, वेरी गुड, वेरी गुड मणिकांत, थैंक यू सो मच, आई अप्रिशिएट। यस, अब्दुल कलाम साहब एक बहुत प्रख्यात व्यक्ति हैं जो हमारे प्रेरणा स्थान पे रहे हैं, हमारे प्रेरणा स्थान रहे हैं। सो बहुत से लोग ऐसे हैं जो शायद स्पोर्ट्समैन भी हो सकते हैं, कोई क्रिकेटर हो सकता है, किसी के मन में सचिन तेंदुलकर का नाम आएगा, किसी के मन में मेसी का नाम आएगा। सो there can be so many names which we will normally think of. Do you know what is something common in all these people? Chahe wo politician ho, chahe wo cricketer ho, chahe wo Bollywood ka koi bahut bada sitara ho, chahe wo bahut bada entrepreneur ho, chahe wo bahut bada researcher ho, chahe wo bahut bada innovator ho, in sab logon mein common cheez kya hai? What you think is something which is common in most of them? Can anyone respond to this here? What do you think is common between all these people whom we know? And the reason why those names are coming here is also something that needs a lot of discussion for us. Passion, yes, there is definitely ek koi junoon hai in logon mein, kuch ek junoon tha jo jisne unko itna inspire kiya ki ye अपने जीवन के 25-30-50 साल भी उस विषय में, उस सब्जेक्ट पे लगाने के लिए उनके मन में इतना मोटिवेशन था। सो दिस आई थिंक इज समथिंग विच इज कॉमन इन ऑल दिस पीपल, चाहे वो क्षेत्र कोई भी हो, चाहे वो बिजनेस का क्षेत्र हो, चाहे वो कोई इनोवेशन का क्षेत्र हो, चाहे वो पॉलिटिकल लीडरशिप का क्षेत्र हो, चाहे वो स्पोर्ट्स का क्षेत्र हो। सो वन थिंग विच इज वेरी क्लियरली विजिबल इज इन सब लोगों ने कहीं ना कहीं अपने पैशन को, अपने मन की कल्पना को, अपने मन के अंदर की बात को उन्होंने बिलीफ के साथ देखा और
वो बिलीफ के साथ काम करने के लिए सबसे बड़ी बात जो मैं मानता हूं वो है इन सब लोगों ने रिस्क लिया, और रिस्क लेना सबसे बड़ी बात होती है। 99% पीपल वुड नॉट वांट टू टेक रिस्क, लीड अ स्टैंडर्ड लाइफ। यार अच्छी खासी ग्रेजुएशन कर लो, कहीं अच्छी छोटी सी नौकरी पकड़ लो और आगे बढ़ जाओ। ये 1% लोग होते हैं जो सोचते हैं कि हम कुछ भीड़ से अलग कर सकते हैं क्या, क्या हम हमारी डेस्टिनी खुद लिख सकते हैं क्या, क्या हम कुछ ऐसा कुछ करें कि आने वाले 10-15 साल बाद अगर ऐसा कोई वेबिनार हो रहा हो तो उनके नाम के ऊपर चर्चा हो सकती है क्या, ऐसा कोई एक्शन, ऐसा कोई ड्रीम, ऐसा कोई सपना, ऐसी कोई कल्पना क्या हम देख सकते हैं जिसकी वजह से हम अलग हो जाएं और लोग हमको हमारे काम के कारण, हमारे पैशन के कारण, हमारे पागलपन के कारण, हमारी सफलता के कारण लोग हमको जानने लगे। और इस सोच को लाने के लिए भी मुझे लगता है सबसे बड़ी बात है कि हमको लगता है रिस्क, एंड दैट इज द बिगेस्ट रीजन व्हाई मेनी ऑफ अस वुड नॉट वांट टू गो ऑन ए डिफरेंट पाथ। हम लोग मानसिकता हमारी स्वाभाविक है कि हम स्टैंडर्ड पाथ पे जाना चाहेंगे जहां रिस्क कम हो, सिक्योरिटी हो। कौन मगजमारी करेगा, कौन अपनी जिंदगी में रिस्क लेके कुछ और करने की कोशिश करेगा। बट दिस इज व्हाई जो हमने जिन नामों की चर्चा की वो उन 1% लोगों में थे और उन 99 में नहीं थे। सो एक चॉइस हम सबके पास में है कि हमको उन 1% में जाना है, उस लीग में जाना है, या हमको उस 99% की लीग में रहना है। दोनों इक्वली इम्पॉर्टेंट है, दोनों की जरूरत है, दोनों अपने अपने आप में अच्छा काम करते हैं, पर चॉइस हमारे पास में है। सो नाउ लेट्स जंप टू द सेकेंड क्वेश्चन, आफ्टर व्हाट व्हाई, एंटरप्रेन्योरशिप क्यों होनी चाहिए। बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है एंटरप्रेन्योरशिप का। आप अभी जहां भी बैठे हैं, आप इर्द गिर्द में जो भी देख पा रहे हैं, चाहे आप अपने सामने में एक बेंच होगी आपके पास, आप अगर किसी क्लासरूम में हैं तो आपके सामने एक टेबल होगा, चेयर होगी, ऊपर एक शायद पंखा घूम रहा होगा, आजू बाजू में कुछ ट्यूबलाइटें लगी होगी, बल्ब लगे होंगे, किसी के सामने कॉपी होगी, पेन होगा, प्रिंस ने एक बहुत बढ़िया चश्मा पहना है, मैंने भी एक बहुत अच्छा चश्मा पहना है, किसी के हाथ में पेन होगा, किसी के हाथ में लैपटॉप होगा, किसी ने कोई शर्ट पहना है। ये सारी चीजें जो हम आसपास देख रहे हैं, ये किसने बनाई है, कहां से आई है, दिस इज एंटरप्रेन्योरशिप। कोई ना कोई व्यक्ति है जिसने कुछ ना कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डाली है, कुछ अपना कारोबार बनाया है, कुछ काम किया है जिसकी वजह से सारी चीजें आपके पास मिल रही हैं। सो एंटरप्रेन्योरशिप इज ऑल अराउंड, इट्स एवरीवेयर। यू कैनॉट थिंक ऑफ इवन 5 minutes ऑफ योर लाइफ विदाउट एन एक्सपीरियंस ऑफ एन एंटरप्रेन्योर। किसी एंटरप्रेन्योर का जो भी क्रिएशन है, जो भी उसका प्रोड्यूस है, उसके बिना हम हमारी जिंदगी के 5-10 मिनट की भी कल्पना नहीं कर सकते हैं। सो एंटरप्रेन्योरशिप इज एवरीवेयर, एनीथिंग दैट यू सी अराउंड इज ए क्रिएशन ऑफ सम एंटरप्रेन्योर्स और द अदर। तो उसके बिना हमारी जिंदगी नहीं चल सकती है। सो बेसिकली एंटरप्रेन्योरशिप के बिना वर्ल्ड एग्जिस्ट नहीं कर सकता है, दिस इज द फंडामेंटल थिंग। सो जॉब क्रिएट होते हैं, आप जैसे बहुत से लोगों को नौकरियां मिलेगी क्योंकि वो नौकरियां बनाने वाला कोई ना कोई एक एंटरप्रेन्योर होगा, जिसने उस कंपनी की रचना रखी होगी, जिसने उस एंटरप्राइज को बनाया होगा, वो एक एंटरप्रेन्योर है जो जॉब्स क्रिएट करता है, वेल्थ क्रिएट करता है, इस देश की इकोनॉमी में योगदान देता है, GDP में योगदान देता है, किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। मुझे हमारा एक बहुत अच्छा अनुभव याद आता है जब मैं इस प्रॉब्लम की बात करता हूँ। 24 मार्च, आप सबको ये दिन याद होगा, 24 मार्च 2020, सबको ये किसी को याद है ये दिन, क्यों ये मैं तारीख ले रहा हूँ, 24 मार्च 2020, कैन एनीवन कमेंट हियर, क्या हुआ था उस दिन? उस दिन
कोरोना से महामारी के कारण लॉकडाउन अनाउंस हुआ था। हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने 24 मार्च को इस देश में लॉकडाउन लगाया था। 24 मार्च को जब लॉकडाउन लगा, आप सब भी, हम सब अपने अपने घरों के अंदर एक तरीके से कैद हो गए थे। समझ में नहीं आ रहा थी कि अब क्या होने वाला है। बहुत बड़ी अनसर्टेनिटी थी, आगे किसी को कुछ नहीं मालूम था कि आने वाले समय में क्या होने वाला है। ये एक वंस इन लाइफ टाइम मुझे लगता है कि एक अनुभव है जो हम सबको मिला है। मैं ईश्वर से प्रार्थना करूंगा कि ऐसा और अनुभव इस जिंदगी में हमको ना मिले। सो 24 मार्च को लॉकडाउन लगा, हम सब भी, आप जैसे घर के अंदर कैद हो गए थे, समझ में नहीं आ रहा था अब क्या करें। तो हमने सोचा व्हाट इज समथिंग दैट वी कुड डू ड्यूरिंग दिस टाइम। सो दैट इज वायर वी थॉट ऑफ कि यार इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास क्या है और हम क्या कर सकते हैं। बिलीव, अब मेरी बात का यकीन कीजिए, 8 अप्रैल को हम लोगों ने लेमन आइडियाज पे सबसे पहला कोविड चैलेंज लॉन्च कर दिया था। हमने कहा हमारे पास में एक सबसे बड़ा कंपटीशन प्लेटफॉर्म है बाय द नेम इनोप्रेनर्स, देश का सबसे बड़ा पॉपुलर कंपटीशन प्लेटफॉर्म है। अगर आप गूगल पे स्टार्टअप कॉन्टेस्ट सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहला आपको रिजल्ट इसका मिलेगा। और इनोप्रेनर्स जैसे इनिशिएटिव के थ्रू ही प्रिंस शुभम जैसे लोग हमारे साथ जुड़ते हैं। सो वी सेड यार वी डोंट हैव मच टू डू, लेट अस यूज वॉट एवर वी हैव पॉसिबल टू सॉल्व द प्रॉब्लम। So we used our idea to solve the problem of launching a COVID-19 challenge. And believe me, डेढ़ महीने में जब हमको ये भी नहीं मालूम था कि ये वायरस किस तरीके का है, आगे जाके कैसे रिएक्ट करेगा, क्या होने वाला है, हमको 150 आइडियाज और इनोवेशन हमारे पास में आ चुके थे। एक से डेढ़ महीने में हमारे पास, जब लोग सोच रहे थे कि क्या करना है, हमारे पास 150 आइडिया जमा हो चुके थे। सो पीपल आर वंडरफुल, मतलब यंग पीपल, आप जैसे यूथ लोगों को तो मैं सलाम करता हूँ, क्योंकि आप लोग जो सोच सकते हैं वो हम कभी कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। 150 आइडिया हमारे पास जमा हो गए। ये लोग वो थे जिन लोगों ने इस प्रॉब्लम को अवसर में कन्वर्ट किया। एक नीड थी, एक समस्या थी, उनको उन्होंने अवसर में, अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट किया। सो ऑल दिस आर इनोवेटर्स एंड एंटरप्रेन्योर्स। उसमें से बहुत अच्छे कुछ आइडियाज निकले, हमने उनको सपोर्ट किया, मेंटर किया। जून के करीब, थर्ड वीक ऑफ जून में हमने इनका एक नेशनल लेवल पे एक इनका हमने शोकेसिंग किया। बहुत कुछ उस लोग सरकार से, कुछ मिनिस्टर्स आए, कुछ बिजनेसमैन आए, लोगों ने लो कॉस्ट वेंटिलेटर्स की बात की, डिफरेंट काइंड ऑफ सैनिटाइजेशन की बात की, डिफरेंट काइंड ऑफ मास्क की बात की। बहुत तरीके के लोगों ने इनोवेशन लाए। सो द होल आइडिया इज innovators and entrepreneurs also solve problem. So problems को अगर solve करना है, हमारे यहाँ कहा जाता है कि India is land of problems. If you think you are able to look at India as a land of opportunities, then you have those elements to be in that 1%. अगर आप एक मुश्किल, एक problem को अगर आप opportunity से देखना शुरू कर सकते हैं, तो आप कुछ ना कुछ बड़ा करेंगे, मेरा यकीन मानिए। बस अपने इस थॉट को, इस छोटी सी ज्योति को आप जलने दीजिए, बुझने मत दीजिए, उसमें घी डालते रहिए कि आपका ये थॉट कि क्या मैं कुछ सॉल्व कर सकता हूँ। दिस थॉट इज द फर्स्ट एलिमेंट, फर्स्ट सीड मैं बोलूंगा आपकी वंडरफुल सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी के लिए। सो वी सॉल्व प्रॉब्लम्स, entrepreneurship is required because it create jobs, problem solve hoti hai, innovations aate hain, economy mein yogdan hota hai, wealth create hoti hai, and we make something which is remembered for ages and ages. Bhale hi aaj Apple ke founder nahi hain, but Apple will be remembered forever. भले ही ऐसे बहुत से लोग हैं जो कुछ अच्छा काम करके इस दुनिया में आज हमारे साथ नहीं है, पर उनका जो काम है वो उनको इमॉर्टल बना देता है, वो उनको हमेशा के लिए, उनका जीवन, वो आजीवन बन चुके हैं हमारे बीच में, क्योंकि उनका नाम, उनके काम के कारण हमारी ये जिंदगी हमारे आने वाली पीढ़ियों के साथ में जुड़ जाता है। सो एंटरप्रेन्योरशिप इज रिक्वायर्ड बिकॉज इट इज देयर एवरीवेयर। उसके बिना हम शायद एग्जिस्ट नहीं कर सकते, हम हमारी जिंदगी के 5-10 मिनट भी नहीं हम गुजार पाएंगे अगर एंटरप्रेन्योरशिप नहीं होगी तो। अब अगले सवाल पे आते हैं, कौन है ये एंटरप्रेन्योर?
कौन होते ये लोग जिनको मैं जिनको शायद कक्षा नवी में गणित में नंबर मिलते होंगे? नहीं, आई थिंक गणित नहीं, शायद सामाजिक विज्ञान में उनको शायद नंबर मिलते होंगे। नहीं, सामाजिक विज्ञान में नहीं हो सकता, मुझे लगता है कि शायद फिजिक्स में शायद उनको बहुत अच्छे नंबर मिलते होंगे। नहीं यार, ये भी नहीं हो सकता। तो फिर अंग्रेजी में अच्छे नंबर मिलते होंगे? नहीं, ये भी नहीं हो सकता। तो ऐसे कौन लोग होते हैं? तो मैं कहना ये चाह रहा हूं कि कोई भी हो सकता है। दिस इज वन थिंग जो मुझे सबसे ज्यादा आकर्षित करती है कि मैं अपना ये सो कॉल्ड पागलपन वाला काम अराउंड एंटरप्रेन्योरशिप में चालू रखूं, इज बिकॉज इसका एकेडमिक से कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है। किस व्यक्ति को कौन से विषय में, कौन सी कक्षा में, कौन से ईयर में, इंजीनियरिंग में, सेकेंड ईयर में, डिप्लोमा में, एमटेक में कितने नंबर आए थे, उसका कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है, कोई तालमेल नहीं है। सो दैट इज समथिंग, हु कैन बी एन एंटरप्रेन्योर? एनीवन सिटिंग हियर इज एन एंटरप्रेन्योर। इट्स जस्ट अबाउट वी आर बॉर्न टू बी क्रिएटर्स, वी जस्ट नीड टू have belief in our creation, our idea, and have that faith ki nahi main to karunga, kuch bhi ho jaye mujhe to ye kaam karna hai, mera pura jeevan laga dunga, lekin main is cheez se aage nahi hatunga. So anyone can be an entrepreneur. Fortunately entrepreneur ke liye koi degree nahi lagti hai, aisa koi vyavsay nahi hai jisko degree nahi lagti, unme se ek hi hai ye entrepreneurship. इंजीनियर बनना है तो आपको बीटेक करना है, बी करना है, डॉक्टर बनना है तो आपको एमबीबीएस करना है, सीए बनना है तो आपको सीए की पढ़ाई करनी है, आपको साइंटिस्ट बनना है तो आपको इंजीनियरिंग या आपको पीजी करना है। ये एक विषय ऐसा है, मैनेजर बनना है तो आपको बीबीए करना है, एमबीए करना है, ये एक ऐसी एक करियर का लाइन है जिसमें कोई डिग्री नहीं लगती है, कोई भी एंटरप्रेन्योर बन सकता है। शायद मोस्ट सक्सेसफुल स्टोरीज जो हमने पढ़ी होंगी वो तो हमने शायद ड्रॉप आउट्स के लिए पढ़ी होंगी, बट दैट डजंट मीन कि ड्रॉप आउट करने से ही एंटरप्रेन्योरशिप बन सकता है, इसकी भी कोई गारंटी नहीं है। सो ड्रॉप आउट करना नहीं करना ये बहुत एक अलग विषय है, बट एंटरप्रेन्योरशिप इज फॉर एवरीवन। इट डजंट डिमांड एनी मार्क्स, एनी स्पेसिफिक एकेडमिक्स, यानी बैकग्राउंड पर से। आज की विषय में 2024 में अगर मैं बात करूं तो कोई भी व्यक्ति, चाहे उसके नाम में टाटा, अंबानी, बिरला, सिंघानिया आता है कि नहीं आता है, वो एंटरप्रेन्योर बन सकता है। इनोवेशन इज ए की हियर। स्टार्टअप्स में जिस तरीके से हम लोग पिछले 10-12 साल में जो हमने इंडिया में ग्रोथ देखी है, कोई भी इनोवेशन की नींव रख के हम कुछ भी बड़ा काम कर सकते हैं। और यंगस्टर्स के लिए इनोवेशन करना ज्यादा आसान है क्योंकि हमारे पास कोई बड़ा हाथी नहीं है जिसको हमको बदलना है। वी आर वेरी रॉ, आवर स्लेट इज क्लीन, आवर कैनवास इज क्लीन, वी कैन ड्रॉ वॉट एवर वी वॉन्ट टू ड्रॉ। बट विद बिगर ऑर्गेनाइजेशंस दे हैव सो मच ऑन द स्लेट ऑलरेडी बींग ड्रॉन, दे हैव सो मच ऑलरेडी पेंटेड ऑन द कैनवास कि देयर इज अ लॉट ऑफ एक्सरसाइज टू रिवर्क एंड रीलर्न एंड रीड्रॉ। सो इनोवेशन इज द की हियर। कोई भी व्यक्ति कुछ नए आइडिया, नए कल्पना के आधार पे आगे बढ़ सकता है। सो कोई भी एंटरप्रेन्योर बन सकता है, कम्युनिटी बैकग्राउंड से मैटर नहीं करता है। आप में एक जुनून, बड़ा सपना और कुछ करने के लिए अपने आप को कमिट करने की क्षमता, ये अगर है तो मुझे लगता है कि कोई भी एंटरप्रेन्योर बन सकता है। दिस इज समथिंग ए वेरी गुड न्यूज फॉर ऑल ऑफ अस, यू, मी एंड एवरीवन अराउंड। So let cherish and be happy about this kind of a good news ki koi bhi entrepreneur ban sakta hai. When, kab kiya jaye, ek mere pandit se main charcha karun ki bhai ek yog nikal de, jaise shaadi ka muhurat nikala jata hai waise koi yog nikala jaye ki bhai kaun se kal ke kaun se din kaun se yog mein maine entrepreneur banna chahiye, to mera jawab rahega aisa bilkul nahi hai. Entrepreneurship is something which is now, the time is now, because opportunity lose karne ki sabse badi cost hoti hai. Hamare ird gird itna kuch hai jo hum badalna chahte hain, jinse hum khush nahi honge. So it's your chance, it's your opportunity to take the first step.
और करंटली अगर मैं देखूं इंडिया से बेहतरीन जगह इस पूरे विश्व में नहीं है जहां कोई एंटरप्रेन्योरशिप का पहला कदम जो उठा सकता है. इंडिया इज एब्सोल्युटली द राइट प्लेस इन द एंटायर वर्ल्ड टू स्टार्ट एनीथिंग न्यू, टू इनोवेट, टू टेक बिजनेस टू द नेक्स्ट लेवल. वी आर अमंग द फर्स्ट टॉप 5 biggest economies in the world, third biggest startup ecosystem in the world. We have substantially improved on our innovation index. When we started Lemon, I remember India was 66th in the innovation index around 10 years back, and that was the starting reason for us to start Lemon Ideas. And today India has moved almost 20-25 places up the ladder. So we are absolutely, and when I talk to a lot of इंटरनेशनल स्टार्टअप, ये जो हमारा जो कॉन्टेस्ट प्लेटफॉर्म है इनोप्रेनर, ये बहुत अद्भुत है. मेरे को सबसे ज्यादा आनंद आता है क्योंकि वहां पे हजारों फाउंडर्स एवरी ईयर हमसे मिलते हैं. मेरे को योग मिलता है उनसे मिलने का, बातचीत करने का. तो पिछले कुछ सालों में बाहर के लोग आने लगे हैं. मैं उनसे बहुत चर्चा करता हूँ कि भाई तुम जापान से इंडिया क्यों आए. मुझे याद है एक स्टार्टअप न्यूयॉर्क से ट्रैवल करके नागपुर आया था टू पार्टिसिपेट. मैंने बोला यार तुम न्यूयॉर्क का स्टार्टअप, इतना टेक्निकली साउंड स्टार्टअप जो इंडिया में जो काम हो ही नहीं रहा है उससे 3 साल आगे की बात कर रहा था, वो क्यों आए तुम? व्हाट इज समथिंग दैट इज ब्रिंगिंग सच स्टार्टअप फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, यूके, यूएस टू इंडिया? एंड वन थिंग दैट आई फाउंड, इंडिया इज द बिगेस्ट मार्केट राइट नाउ इन द वर्ल्ड. हमारा जो कंज्यूमर बेस है वो इतना बड़ा है, किसी भी वर्ल्ड में किसी भी स्टार्टअप को, किसी भी एंटरप्राइज को अगर ग्रो करना है तो वो इंडिया को इग्नोर, नेगलेक्ट नहीं कर सकता है. इंडिया के बिना अब काम विश्व में नहीं होने वाला है. ये तो बिल्कुल हमने इस बात के ऊपर भरोसा करना है कि हम विश्व गुरु बनने वाले हैं. 2047 तक हम विकसित भारत हमको बनाना है. आपको, आपका उसमें योगदान बहुत ज्यादा रहेगा जब हमको विकसित भारत बनाना है 2047 तक. सो टाइम इज नाउ, अभी समय है, 2024 समय है. कोई पंडित की आवश्यकता नहीं है, कोई मुहूर्त की आवश्यकता नहीं है, कोई काल देखने की आवश्यकता नहीं है. दिस is the time to start. India is world में सबसे, आज India का recognition बहुत हद तक acceptable है. India के लोगों का बहुत respect बढ़ रहा है. और जिस तरीके से मैं देख रहा हूँ हमारा, आप space science के क्षेत्र में देख लीजिए, आप agriculture के क्षेत्र में देख लीजिए, अभी biotechnology, अभी recently मैं पिछले 3 साल में मेरा ऐसा मानना है कि next big thing in India would be biotechnology. क्योंकि हमको ट्रेंड समझ में आता है, क्योंकि जिस तरीके से लोग काम, जो स्टार्टअप्स पे लोग काम करते हुए जो हमारे पास में जुड़ते हैं, अगर मैं पिछले, अगर मैं 2-3 साल में अगर मैं सबसे अच्छे स्टार्टअप जो मेरी लिस्ट में होंगे वो बायोटेक के होंगे और स्पेस टेक्नोलॉजी के होंगे. ये 2 स्टार्टअप्स की कैटेगरी और एक तीसरा इलेक्ट्रिक मोबिलिटी. सो ये तीन सेक्टर्स में सबसे ज्यादा काम हो रहा है इन टर्म्स ऑफ इनोवेशन. सो इंडिया इज एब्सोल्युटली, वी आर, दिस इज द राइट टाइम. और वेयर, अब नेक्स्ट सवाल आता है, कहाँ शुरू करूं भाई? कोई पहाड़ों में जाऊं, कोई नदी किनारे बैठूं, किसी पटना में जाऊं, या फिर पूर्णिया से करूं, छपरा से कर सकता हूं क्या? कहाँ से करूं, कहाँ, कौन सी जगह सही होती है, कौन सी जगह पे जाके मैंने इस तरह का विचार लाना है? सो मुझे लगता है कि इन दिस एज ऑफ इंटरनेट एंड डिजिटल कनेक्टिविटी, प्लेस हैज बिकम इमटेरियल. कोई भी जगह से आप कहीं भी आप काम कर सकते हैं. आप कस्टमर आपका चाहे हजारों किलोमीटर दूर बैठा हो, डिजिटल टेक्नोलॉजी के कारण, इंटरनेट के कारण अब ज्योग्राफिकल डिस्टेंसेस हैव ऑलमोस्ट गॉन. इट डजंट मैटर. मैं अभी आपसे हजारों किलोमीटर दूर है, ये हम कल्पना भी नहीं कर सकते होंगे 5 साल पहले. मैं बहुत पुरानी नहीं, मैं 5 साल की बात करूं, कोविड के पहले हमने कल्पना भी नहीं की होगी कि हम इस तरीके से सेशंस ले पाएंगे. टेक्नोलॉजी थी, जूम पे मेरा अकाउंट बने हुए आज की डेट में करीब 8 साल हो चुके हैं, पर पिछले 4 साल में मैंने जितना जूम यूज किया शायद पिछले 8 साल में भी मैंने नहीं किया है.
सो टेक्नोलॉजी है हमारे पास में, इंटरनेट है, डिजिटल है, सो कहीं भी शुरू हो सकता है. बस आपको कुछ चीजों का ख्याल रखना होगा कि एट द सही टाइम पे अगर आपको जगह बदलनी पड़े तो बी ओपन. नहीं, मैं तो पूर्णिया में ही बैठ के काम करूंगा, मुझे बाहर नहीं जाना है, इस तरीके की सोच के शायद आप अपने काम से लोगों को और जो बेनिफिट दे सकते हैं आप उसमें कुछ अंकुश लगाने की बात करेंगे. तो अपने को ओपन रहना है, कहीं से भी आप काम शुरू कर सकते हैं, इस काम को आप आगे कहीं भी ले जा सकते हैं. इंटरनेट का यूज कीजिए, सोशल मीडिया का यूज कीजिए, डिजिटल टेक्नोलॉजी का यूज कीजिए. ज्योग्राफिकल डिस्टेंसेस मैटर नहीं करता है, आपको बस ये चीजें जरूर देखनी होगी कि आपका कस्टमर कहाँ है, एट द राइट टाइम आपके इन्वेस्टर्स कहाँ हैं. अगर वो कुछ कारणों से अगर आपको जगह बदलनी पड़े तो बदलिए, बट शुरुआत करने के लिए कोई भी जगह अच्छी है, कोई भी जगह बेहतरीन है, कोई भी जगह से हम एंटरप्रेन्योर जर्नी शुरू कर सकते हैं. सो क्विकली रिकैप, व्हाट इज एंटरप्रेन्योरशिप, वी डिस्कस्ड व्हाई एंटरप्रेन्योरशिप, के ऊपर हमने अच्छी चर्चा की. हु इज एंटरप्रेन्योर, इसके ऊपर भी हमारी बातचीत हो गई. वेयर एंड व्हेन, ये पांच सवाल भूतपूर्व जो मोस्ट फंडामेंटल सवाल होते हैं उसके ऊपर में हमारी चर्चा होगी. अब जो लास्ट जो बड़ा सवाल है, जो सबसे ज्यादा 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 डिफिकल्ट और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है हाउ, HOW, कैसे. अगर आपने ज्ञान तो बहुत दे दिया, हमसे बातचीत तो बहुत कर ली है, तो हम ज्ञान तो हमको बहुत मिल जाता है, लेकिन कैसे, मतलब मैं अगर आज चाहूं भी, मेरे मन में ख्याल आया भी नहीं मुझे करना है, मैं करना चाहता हूं, पर मेरा पहला स्टेप क्या होना चाहिए. यस, बहुत, दिस इज वेयर इज द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग, कैसे करना है ये बहुत डिफिकल्ट है. और अगर हम एक सही तरीके से हम एक प्लान बना के अगर काम करेंगे तो शायद हमको सफलता मिलने की संभावना ज्यादा रहेगी. एंड कॉम्पिटिशन इज समथिंग दैट वी हैव टू ऑलवेज ऑलवेज थिंक अबाउट. मेरा ऐसा मानना है कि किसी भी समय पे सेम आइडिया पे सोचने वाले लोगों की संख्या हजारों में होती है पूरे विश्व में. अगर इस समय पे अगर आप कोई आइडिया सोच रहे हैं तो मेरा यकीन मानिए, इस समय पे हजारों लोग सेम आइडिया के ऊपर विश्व में सोच रहे होंगे. तो सोचने वाले लोग तो बहुत होंगे, उसके बाद ये शायद हजारों लोग कुछ 100 लोगों के ऊपर आ जाएंगे, 200 पे आ जाएंगे, जो इसके ऊपर काम शुरू करेंगे. उसके बाद में काम शुरू करने के बाद में हमको हमारे आइडिया की, हमको हमारे काम की आइडेंटिटी कैसे बनानी है, कैसे वो बढ़ेगा, कैसे आगे चलेगा, ये सवाल बहुत पेचीदा होते हैं, बहुत मुश्किल होते हैं. इन सवालों का बहुत जनरलाइज आंसर करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि दिस इज वेरी यूनिक. फॉर एग्जाम्पल, चाय तो आप सब लोग पीते होंगे, है ना. चाय तो हमारे देश में चाय के बिना तो शायद जीवन ही नहीं है. सो अगर चाय के मैं बोलूं कि स्टेप्स लिखिए, तो आई थिंक आप सब लोग लगभग वही स्टेप्स लिखेंगे, राइट, है ना. पानी, शक्कर, चाय पत्ती, अदरक, मसाला, दूध उबालना है और चाय पीनी है. इतना सिंपल प्रोसेस होने के बावजूद हर व्यक्ति जो चाय बनाता है वो अलग कैसे बनती है. हर घर की रोटी अलग बनती है, हर घर की दाल अलग बनती है. भाई, इंग्रेडिएंट तो सेम है. सेम ब्रांड की मैं दाल लाके मेरे घर में बनाऊं, आप भी सेम बनाइए, सेम सब्जी बनाइए, पर टेस्ट में फर्क आता है. दैट इज वेयर इट्स अबाउट इंटेंशन फर्स्ट. किस भाव से वो काम हो रहा है, ये मुझे लगता है कि सबसे ज्यादा मैटर करता है. माँ के हाथ का खाना बना हुआ हमेशा अलग है. क्यों है भाई, सेम इंग्रेडिएंट है. हमारे अच्छे खासे 5-स्टार होटल के शेफ जिन्होंने 10-10 साल पता नहीं कहाँ कहाँ पढ़ाई लिखाई करके जो शेफ बने होंगे, उनको तो ज्यादा जानकारी है, उनको तो टेक्निकल समझ ज्यादा है. फिर भी हमारी माँ का बना हुआ खाना हमारे लिए सबसे अच्छा विश्व में क्यों होता है, कि उसके पीछे में भाव है, पीछे में इंटेंशन है. तो मुझे लगता है कि सेम आइडिया के ऊपर जब लोग, बहुत से लोग काम करते हैं तो भी उनका इंटेंशन अलग होता है, वो व्यक्ति अलग होता है, उसकी कारक करने की दिशा अलग होती है, एग्जीक्यूशन अलग होता है, कैपेबिलिटी अलग होती है. इसीलिए ये एक यूनिक है.
और आपसे आपका आइडिया विश्व दुनिया में कोई छीन नहीं सकता है. The idea will always remain your idea forever in your life. ये बिल्कुल गांठ बांध लीजिए, ये मन में बिल्कुल निकाल देना है कि मेरा आइडिया, मैं उससे बात करूंगा, अरे वो चुरा लेगा तो. हमारे लव बाबू बोलेंगे, अरे मेरे पास एक बहुत बेहतरीन आइडिया, मैं तो शिवम प्रिंस को नहीं बताऊंगा, पता नहीं उनके दिमाग में क्या है, साला चुरा के ले जाएंगे तो मेरा क्या होगा. ऐसा कोई आपका आइडिया कभी चुरा नहीं सकता, क्योंकि ये जो यूनिकनेस है, आपकी काबिलियत, आपके भाव, आपके इंटेंशन, आपका आइडिया और अपॉर्चुनिटी, ये कॉम्बिनेशन यूनिक है. ये एक आप सोचिए कि ये जैसे प्रकृति की कितनी बड़ी हमको भेंट है कि हम सबके चेहरे अलग हैं. कैसे अलग होते हैं भाई, सबके दो आंख हैं, ईश्वर की कृपा से हम सब लोग देख सकते हैं. वी शुड थैंक गॉड दैट वी आर एब्सोल्युटली फाइन. गॉड हैज गिफ्टेड अस, सबकी आंखें दो अच्छी चल रही है यहाँ पे. मेरे जैसे कुछ लोग हैं जो चश्मा लगा के बैठे हैं, बाकी तो आप लोग चश्मा लगा के भी नहीं बैठे हो. सबके दो कान है, सबकी दो आंखें हैं, सब कुछ है, बट प्रकृति का ये देखिए एक अद्भुत काम है कि हर व्यक्ति की शक्ल अलग हो जाती है. ये कोई AI टेक्नोलॉजी नहीं कर पाएगी, और हमने कल्पना भी नहीं करना है कि टेक्नोलॉजी को प्रकृति के साथ कोई प्रतिस्पर्धा भी नहीं करनी चाहिए कि हम नेचर या प्रकृति से आगे बढ़ पाएंगे. कभी नहीं बढ़ सकते. जो प्रकृति जो बनाती है वो चीजें, एक एक चीज में मतलब आप देखिए, मेरे को तो बड़ा मजा आ जाए. एक चीज देते यार, ये प्रकृति ने कैसे बनाया. मैं सुबह अभी थोड़ी देर पहले बैठा था मेरी बालकनी में, मोगरे की खुशबू, मैंने कहा यार ये मोगरे की खुशबू कैसे प्रकृति ने बनाई होगी, और खुशबू से अलग कैसे हो जाती है. तब इतने छोटे छोटे विषय हैं जिसके ऊपर सोचा जाए तो मन में लगता है कि यार हमारा ग्रेटिट्यूड टुवर्ड्स ऑलमाइटी गोज अप. मतलब ये प्रकृति का विधान कैसे बनाया होगा ना. दिस इज समथिंग वी शुड फील ब्लेस्ड, एंड हम के लिए वी हैव टू बी ऑलवेज हैव ग्रेटिट्यूड कि भैया मुझे बहुत अच्छा कुछ मिला है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद. सो आपका आइडिया आपसे कोई, ये यूनिकनेस है आपके और आपके कॉम्बिनेशन में. और अब कैसे किया जाए, हम एक बहुत कॉमन एक अप्रोच हम लोग लेमन आइडियाज पे इसको एक एनालॉजी के रूप में देखते हैं. देयर आर टू थिंग्स हियर, एक होता है घुड़सवार और एक घोड़ा. क्या करेंगे दोनों मिलके, घुड़सवारी करेंगे, है ना, घुड़सवारी है ये. सो एंटरप्रेन्योरशिप टू अस इज लाइक हॉर्स राइडिंग. अब इसमें जो घुड़सवार हैं वो आप लोग कोई भी बन सकता है, जॉकी जिसको अंग्रेजी में जॉकी कहा जाता है, हिंदी में घुड़सवार कहा जाता है. एक अच्छे घुड़सवार में कुछ काबिलियत, कुछ गुण, कुछ स्किल्स होनी चाहिए. तो एक अच्छे एंटरप्रेन्योर में भी कुछ काबिलियत गुण होने चाहिए. हम सभी एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं, बट कुछ स्किल्स को फिनिश करने के पॉलिश करने की आवश्यकता होती है. कुछ चीजों को हम जल्दी सीख पाए तो हमारा समय कम हो जाता है. और जो घोड़ा है वो आपका आइडिया है. कौन सी प्रॉब्लम पे आप काम कर रहे हैं, कौन से आइडिया पे आप काम कर रहे हैं, आपके मन की कल्पना क्या है, आपका आइडिया क्या है, आपका वेंचर का बेसिक मूलतः काम क्या है, वो होता है घोड़ा. तो घोड़ा और घुड़सवार दोनों के ऊपर अगर हम काम करेंगे तो मुझे लगता है कि ये एंटरप्रेन्योरशिप का जो एग्जीक्यूशन है, जो के इसको जो एक्शन में लाना है, उसको जो क्रिया में लाना है, वो काम अच्छा हो जाता है. सो हमको दोनों पे काम करना है. एक तो अच्छा घोड़ा खोजना है और हमको अच्छा घुड़सवार बनना है. दोनों पे अपने अपने तरीके से काम होता है. फॉर एग्जाम्पल, अच्छा घोड़ा खोजने का प्रोसेस भी बहुत अलग है. नहीं, मैं कोई प्रिंस बोलेगा नहीं यार, मेरी गर्लफ्रेंड ने बोला है वो आइडिया अच्छा, चल मैं ट्राई करता हूँ. क्यों? क्योंकि मेरी गर्लफ्रेंड ने बोला. अरे भाई, मेरे गर्लफ्रेंड के बोलने से आइडिया पे काम मत कीजिए, और बॉयफ्रेंड के बोलने पे भी मत कीजिए, हस्बैंड के बोलने पे भी मत कीजिए, वाइफ के बोलने पे भी मत कीजिए. आई थिंक एक अच्छा घोड़ा आपकी पर्सनैलिटी को, आपकी सोच को, आपके एम्बिशन को, आपके एस्पिरेशन को ध्यान में रखते हुए निकलेगा. जो घोड़ा आपके लिए अच्छा, शायद मेरे लिए अच्छा नहीं होगा.
और झुकना मेरे लिए अच्छा शायद आपके लिए अच्छा नहीं होगा। सो अच्छे घोड़े की परिभाषा बहुत रिलेटिव है, ये हर इंसान के लिए घोड़ा अच्छा होना बहुत अलग बात है, हम इसको बिल्कुल भी जनरलाइज नहीं कर सकते और हमें जनरलाइज नहीं करना चाहिए। सो एक अच्छा घोड़ा खोजना होगा। हम लोग एक 3 दिन का बहुत एक्सपीरियंशियल एक्टिविटी करते हैं जिसमें बहुत से लोग घोड़े खोजने का प्रोसेस एक्सपीरियंशियली करते हैं, खुद के अनुभव से करते हैं, किसी के एडवाइस के ऊपर ये काम नहीं होना चाहिए। हाँ, बहुत से आइडिया शुरुआत में हमारे इंडिया में जितने भी पहले जो भी आज करीब 113 यूनिकॉर्न्स हैं, जो पहले 10-12 जो यूनिकॉर्न्स बने इंडिया में वो सब कॉपी पेस्टेड थे। कुछ स्मार्ट लोग थे, उन्होंने देखा बाहर यूएस में अच्छा कर रहे हैं, चलो इंडिया में लिया, तो चल गए। अब मुझे लगता है वो समय जा चुका है, अब हमको कुछ ओरिजिनल थॉट्स के ऊपर, कुछ ओरिजिनल आइडियाज के ऊपर ही काम करने की हमारी आवश्यकता रहेगी। तो सही घोड़े को खोजना है, जॉकी के ऊपर काम करना है, इंटेंशन क्या है हमारा, उसके पीछे की सोच क्या है, उसके ऊपर में ध्यान देना होगा। हमको हमारे आइडिया को हमारे साथ स्पिरिचुअली जोड़ना होगा। आइडिया हैज टू बी पार्ट ऑफ योर लाइफ इन ए स्पिरिचुअल वे, सो दैट यू कैन डेडिकेट एंड गिव दैट काइंड ऑफ कमिटमेंट टू योर आइडिया। आंधी आए, तूफान आए, भूकंप आए, कुछ भी हो, मुझे आगे बढ़ना है। ऐसा नहीं कि एक हवा का झोंका, अरे नहीं नहीं मैं तो, अरे नहीं रे बाबा मैं तो, चलो भैया रहा। तो ये भी शुरुआत में होगा, होना चाहिए। यू माइट चेंज आइडियाज इज वेरी फाइन, विच इज वेरी नेचुरल। शायद पहली गर्लफ्रेंड हमारा जीवन साथी बने ऐसा नहीं होगा, शायद पहला बॉयफ्रेंड जीवन साथी बने ऐसा नहीं होगा। सो पहला आइडिया भी हमारा जीवन का घोड़ा बनेगा ऐसा भी शायद ना हो। अपना अपना योग है, अपनी अपनी किस्मत है, किसी को पहला घोड़ा मिल जाएगा, किसी को शायद तीसरा या चौथा मिलेगा। पर ये अच्छे आइडिया को खोजने की का जो काम है, ये हमारे दिमाग में ओपन, हमारे चक्षु हमेशा खुले रहने चाहिए कि हम ढूंढते रहें। और सबसे बड़ी बात, अच्छा घुड़सवार बन गए तो एक एवरेज घोड़ा भी रहा तो आप अच्छा काम करेंगे। लेकिन एक बहुत अच्छा घोड़ा है और एक एवरेज घुड़सवार के हाथ में दे दिया जाए तो उस घोड़े की बैंड बजा देगा, बेचारा अच्छा घोड़ा भी होगा तो भी वो दौड़ नहीं पाएगा क्योंकि घुड़सवार अच्छा नहीं था। तो आप सबको मेरी ये रिक्वेस्ट रहेगी कि आप अच्छा घुड़सवार बनिए। आइडिया कुड बी एनीथिंग, इट कुड बी एनी प्रॉब्लम दैट यू वांट टू सॉल्व। सो मेनी प्रॉब्लम्स अराउंड, बिहार में बहुत काम हो रहा है, यूपी में बहुत काम हो रहा है रिसेंटली। सो यहाँ पे अब मुझे लगता है कि अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जहाँ काम अभी तक बहुत नहीं हुआ है वहाँ काम करने का सबसे ज़्यादा मौका एंटरप्रेन्योर्स को मिलता है, एमएसएमईस को मिलता है। बहुत बड़ा क्षेत्र है एमएसएमई, 30% जीडीपी कंट्रीब्यूशन इस देश का एमएसएमई करते हैं। सो योर एंटरप्राइज, योर एंटरप्रेन्योरशिप कुड बी स्टार्टअप, कुड बी स्मॉल एंटरप्राइज, मीडियम एंटरप्राइज, इट कुड बी सोशल वेंचर, इट कुड बी एनी काइंड ऑफ बिजनेस, एनीथिंग, बट व्हाटएवर इट इज, I'm sure it's going to help us, it's going to help the society, it will help you generate wealth, it will help us to contribute in the national economy, it will help in creating jobs, it will help solve some problems, it will help in bringing innovation to the next stage. So, कैसे करना है? Yes, दोनों पे काम कीजिए। Directly jump नहीं करना है पानी में, समुंदर में कूद लगाने के पहले थोड़े से स्विमिंग पूल में तैर के देख लीजिए, छोटे मोटे पूल पे तैर के देख लीजिए, स्विमिंग सीख लीजिए, उसके बाद में समुंदर में नहीं, हम तो समुंदर में छलांग लगाएंगे डायरेक्ट वाला पागलपन नहीं करना है। थोड़ा सा कैलकुलेटर रिस्क लेना है, आंखों पे पट्टी बांध के रिस्क नहीं लेना है, खुली आंखों से रिस्क लेना है। सो आई एम श्योर वी ऑल विल डू वंडर्स इन अवर लाइफ। बाकी ईश्वर की कृपा रहेगी, आप सबका मंगल होगा, आप सबका शुभ होगा। आपके साथ मुझे बात करने का मौका मिला, मैं अपना को बहुत सौभाग्यशाली मानता हूँ। और बिहार के लिए शायद ये हमारा पहला इंटरेक्शन है बिहार में। दो वी हैव वर्क विद अ लॉट ऑफ एंटरप्रेन्योर्स लाइक प्रिंस एंड मैनी अदर्स फ्रॉम बिहार। अभी रिसेंटली हम एक एग्रीकल्चर स्टार्टअप के साथ काम कर रहे हैं जो पटना से है। बट इस तरीके से बिहार के युवाओं के साथ आई थिंक ये हमारा पहला अनुभव है। सो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आपके मन में जो भी सपने हो
आपके मन में जो भी कल्पनाएं हो उनको आप बाहर लाइए, उनको आप वास्तविकता में उनको बदलने की कोशिश कीजिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, आप सबका शुभ हो, जय हो, थैंक यू। थैंक यू सर फॉर ग्रेसिंग अस विद सच एन इंटेलेक्चुअल वर्ड्स। सो नाउ इट्स टाइम फॉर अ Q&A सेशन। लेट अस टेक फर्स्ट क्वेश्चन दैट इज बीइंग आस्क्ड बाय गूगल फॉर्म फ्रॉम आर्यन राज, स्टार्टअप सेल GEC वैशाली। द क्वेश्चन बहुत अच्छा सवाल है क्योंकि हम अलग होती है, तो महीने के एंड में 30 तारीख को बैंक में एक क्रेडिट एंट्री होगी वो मोटिवेट नहीं कर सकती है, क्योंकि हम फाउंडर हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, सो दैट रेगुलर सैलरी कैनॉट बी अवर मोटिवेशन बिकॉज वी हैव डिसाइडेड कि हम एक ऑफ बीट पाथ पे जाने वाले हैं, तो वहां हमको रिस्क तो लेना है। सैलरी शायद शुरुआत में 4 साल, 2 साल, 3 साल न भी आए, पर बिना सैलरी के आए मोटिवेशन रखना ये सबसे बड़ा चैलेंज किसी भी एंटरप्रेन्योर के लिए होता है, क्योंकि सबसे पहला सवाल आता है, अरे वो गुप्ता जी का बेटा देख कहाँ नौकरी कर रहा है, अरे वो शर्मा जी की देख बेटी तो कहाँ से कहाँ चली गई है। तो ये जब कंपैरिजन होने शुरू होते हैं और हम एज ए फाउंडर स्ट्रगल करते हैं ऑन अवर फाइनेंशियल मैटर, तो ये मोटिवेशन हैज टू बी बिगर। ये मंथली सैलरी के बियॉन्ड बहुत बड़ा एक कारण होना चाहिए एक फाउंडर के लिए कि वो अपने जीवन का इतने सारे साल डालने को उसकी तैयारी होना चाहिए। और ये मोटिवेशन मैंने वही बोला आता है आपके इंटेंशन से, आपके भाव से कि आप क्या करना चाहते हैं, दैट अगेन दैट हैज टू हैव ए कनेक्ट विथ यू। किसी और के कहने पे अगर आप कुछ काम करेंगे तो शायद ये मोटिवेशन बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा। आपको ये मोटिवेशन है कि आप जो करना चाहते हैं वो बहुत बड़ा है, उसकी बहुत जरूरत है, बहुत लोगों को फायदा होगा उससे, आगे चल के बहुत वेल्थ क्रिएट हो सकती है, बहुत फायदा हो सकता है। सो आज मुझे अपने आप को सब्र के साथ लगे रहना है और एट द राइट टाइम एक एक स्टेप आगे बढ़ना है, एंड यू नीड टू बी इन द राइट काइंड ऑफ ए सराउंडिंग। इसीलिए कम्युनिटी का बहुत बड़ा रोल होता है। ये फाउंडर, ये एंटरप्रेन्योर, ये इनोवेटर लोग वैसे भी भीड़ से अलग होते हैं, उनको नॉर्मल हमारे सोसाइटी फैब्रिक में उनको डिमोटिवेट किया जाता है कंपैरिजन से कि ये तुम कहाँ फंसे हो, क्या कर रहे हो, वो देखो वो बच्चा कहाँ चला गया, देखो वो बच्चा कहाँ चला गया, उसको देखती नौकरी हो गई, ये हो गई, वो हो गई। सो हमको हमारे आसपास का माहौल ऐसा करना होगा कि जो हमको सकारात्मक ऊर्जा दे। एज ए फाउंडर व्हेन वी आर स्टार्टिंग एनी बिजनेस, एनी एंटरप्राइज और वी आर वर्किंग ऑन एनी आइडिया, बिलीव मी एक सकारात्मक ऊर्जा, एक पॉजिटिव एनर्जी हमारे आसपास में होना बहुत आवश्यक है। वहां से हमको मोटिवेशन मिलेगा, हमको लोगों के रिकॉग्निशन से मोटिवेशन मिलेगा, केवल पैसे का मोटिवेशन शुरुआत में नहीं मिलेगा। इसलिए हमको ये मूलतः रीजन, कारण बड़ा होना चाहिए कि हम क्यों ये काम कर रहे हैं। वो अगर कारण बहुत बड़ा है, वो ड्रीम बहुत बड़ा है, तो दैट इज अवर सोर्स ऑफ मोटिवेशन। Thank you, sir. The next question is from Shambhavi Priyadarshi from Startup Cell BAU Sabor. Her question is, as an ABM student, I am interested to know how will we do budget planning in startups and how to find the investors? Okay, so I think budget planning investment might be too early when you are thinking of anything like at an idea stage. ये सो कॉल्ड मैनेजमेंट ज्ञान के कॉम्प्लिकेशन में हमको नहीं फंसना है शुरुआत में। इट हैज टू बी वेरी वेरी सिंपल कि बॉस मुझे क्या करना है, कम लागत लगा के मैं उस आइडिया को वैलिडेट कर सकता हूँ या कर सकती हूँ क्या। लागत नहीं लगानी है, एक्सपेरिमेंट करना है, ट्रायल करना है, जिसकी नीड है, जो आपका एंड बेनिफिशियरी है, जिसकी आप समस्या को सॉल्व करना चाहते हैं, जिसकी प्रॉब्लम को आप एड्रेस कर रहे हैं, जिसकी नीड को आप एड्रेस कर रहे हैं, उस व्यक्ति को भगवान मान के उससे वैलिडेट कराना है। मैं
एंड कस्टमर, टेक्निकल भाषा में इसको इसको कस्टमर कहा जाएगा, पर शुरुआत में ये कस्टमर नहीं है, वी हैव टू ट्रीट देम एज ए बेनिफिशियरी, जिससे फायदा, जिसको फायदा होगा उससे हमको वैलिडेट करवाना है कि हम जो भी हमारे, जो भी हमारा सॉल्यूशन है, जो भी हमारा आइडिया है, उसकी जरूरत ऐसे लोगों को क्यों है और कितनी है, और उस जरूरत के लिए क्या वो खर्चा करेंगे। दीज आर सम बेसिक वैलिडेशन विच वी शुड डू इट। बजट्स एंड इन्वेस्टमेंट विल कम एट द राइट टाइम वंस वी हैव, वंस अवर आइडिया टेक्स ए कॉन्क्रीट शेप, वंस वी हैव डन सम बेसिक वैलिडेशन, देन यस देर इज ए नीड टू डू सम रिसोर्स प्लानिंग, फोरकास्टिंग, फाइनेंशियल प्रोजेक्शन, सीड फंड की रिक्वायरमेंट होगी, उसके बाद में हमको एंजल इन्वेस्टर की रिक्वायरमेंट होगी, तो दैट इज ऑल फाइन, बट फंडामेंटली अगेन गो बैक एंड थिंक अबाउट इट, आपका बेसिक इंटेंशन और कारण क्या है। इफ यू आर स्टार्टिंग विथ ए डिजायर टू गेट फंडिंग एज ए रीजन टू स्टार्ट, देन देयर इज समथिंग फंडामेंटली रॉन्ग हियर। वो रीजन जो आपके हाथ में नहीं है, वो किसी और के हाथ में है और वो आप कंट्रोल ही नहीं कर सकते, ऐसा कारण अपनी जर्नी को बनाना आई थिंक मेरे हिसाब से सही नहीं होता है। सो फंडिंग इज ए बाय प्रोडक्ट, आपका काम आगे बढ़ेगा, ये ज्यादा जरूरी है, आप अपने आइडिया पे आगे बढ़े वो ज्यादा जरूरी है, रेस्ट थिंग्स विल फॉल इन प्लेस, डोंट वरी, गॉड विल ब्लेस। थैंक यू सर। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज आस्क्ड फ्रॉम शुभम कुमार, स्टार्टअप सेल बीयू सबोर, दैट हाउ टू ओवरकम द प्रिवेलिंग कल्चर माइंडसेट दैट फेवर स्टेबल जॉब एंड ट्रेडिशनल करियर पाथ। या सो आई थिंक दिस क्वेश्चन इज अगेन समवेयर कनेक्टेड टू द सेम क्वेश्चन कि मोटिवेशन कहाँ से आता है। सो ये कंपैरिजन हमेशा रहेगा, पर मेरी एक बात आप मानिए कि वेल्थ क्रिएट सैलरीड पर्सन कभी नहीं कर सकते। A person who is salaried for their entire life can will never be able to create wealth. They will lead a good life. They'll have a good lifestyle. But जो wealth creation की बात होती है, वो entrepreneurial zeal से ही संभव है। आज suddenly आपको 5 crore रुपया मिल जाए तो उसको wealth कहते हैं। मैं अगले 10 साल में 5 crore कमाऊंगा तो मैं खर्चा भी करूंगा, उसको wealth नहीं कहा जाता है। So I think ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करने के पीछे में आपकी जील बड़ी होनी चाहिए, प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। हम केवल आउटकम को नहीं देख सकते हैं कि इलॉन मस्क आज क्या है, मार्क जुकरबर्ग आज क्या है, रतन टाटा आज क्या है, बंसल ब्रदर्स आज कहां पहुंचे हैं। हमने आउटकम से ड्राइव नहीं होना है, हमने प्रोसेस से ड्राइव होना है कि उनको कितने साल लगे यहाँ तक पहुँचने में, 10 साल लगे, 15 साल लगे, उनका भी स्ट्रगल था, उनके सामने भी यही सवाल आए होंगे जो आज सवाल हमारे और आपके सामने हैं। तो वो सवाल सबके सामने आते हैं, ये प्रोसेस सभी का है। क्योंकि आप नॉर्मल ऑर्डिनरी काम नहीं करना चाहते हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करना चाहते हैं, तो कुछ तो डिफिकल्टी होगी, कुछ तो पेन होगा, कुछ तो दर्द होगा, तभी कुछ गेन मिलेगा। विदाउट पेन देर कैनॉट बी एनी गेन। सो वी हैव टू बी वेरी क्लियर कि हमको कुछ अलग करना है, तो अलग करने के लिए हमको कुछ अलग मुसीबतों, अलग चैलेंजेस को भी हमको एम्ब्रेस करना है। केवल धान लेने से काम नहीं चलेगा, धान के साथ में जो वीड्स उगता है उसको भी अपनाना होगा। दोनों चीज हमारे साथ रहेगी और रास्ता अपने आप आगे बढ़ेगा, पर वो सपना बड़ा होना चाहिए, वो मोटिवेशन बड़ा होना चाहिए। दिस कांट बी कि मेरे को एक राउंड ऑफ फंडिंग लेनी है, इस तरीके का नहीं होना चाहिए। तो आई एम श्योर यू विल बी एबल टू सेटिस्फाई योरसेल्फ कि यू आर डूइंग समथिंग गुड, यू आर डूइंग समथिंग वंडरफुल, और अगेन इर्द गिर्द पॉजिटिव एनर्जी के साथ में जुड़िए। प्रिंस शुभम जैसे और बहुत से अच्छे कुछ इनिशिएटिव्स होंगे वहाँ पे, उनके साथ जुड़िए और एक पॉजिटिव सकारात्मक ऊर्जा अपने साथ रखिए कि भाई ठीक है, मोटिवेशन बना रहे, उतार चढ़ाव तो सबकी ज़िंदगी में रहेंगे, पर हमको उतार से ज़्यादा चढ़ाव के ऊपर अपनी आंखें बिठाए रखनी है। ठीक है, थैंक यू सर। सो नाउ आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम
फैकल्टी इंचार्ज ऑफ स्टार्टअप सेल पीसी पूर्णिया डॉक्टर परिमल सर. थैंक यू रश्मि एंड गुड आफ्टरनून सर. नमस्कार. मैं यहाँ पे फैकल्टी हूँ पूर्णिया इंजीनियरिंग कॉलेज में डॉक्टर परिमल सर. यहाँ पे एक इंक्यूबेशन सेंटर खोलने का हमें यहाँ पे मिला था उद्योग विभाग पटना से. तो हमें ये जानना है कि इंक्यूबेशन सेंटर के लिए क्या मिनिमम रिक्वायरमेंट एक इंस्टीट्यूट को होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने बताया नहीं था. वो हम जानना चाहते हैं कि क्या मिनिमम रिक्वायरमेंट हमारे पास हो ताकि यहाँ पे हम स्टार्ट कर सकें. राइट, थैंक यू सो मच. सो आई थिंक अभी देखिए, अभी इसमें दो तरीके के पहलू हैं. एक है कि कुछ कंप्लायंस की कुछ रिक्वायरमेंट हो सकती है. अभी इसके बारे में मैं चर्चा नहीं कर सकता क्योंकि कौन सी स्कीम में, गवर्नमेंट की कौन सी स्कीम में क्या क्या कंप्लायंस के लिए क्या नीड रहेगा, ये यू हैव टू चेक एज पर द पॉलिसी. क्योंकि कई बार कुछ इंक्यूबेशन सेंटर की रिक्वायरमेंट होती है 10,000 स्क्वायर फीट की जगह चाहिए, कई जगह 5,000 स्क्वायर फीट की जगह चाहिए. तो वो एक अलग अलग प्रोसीजरल है, उसके ऊपर मैं बात नहीं करूंगा. बट यस, फंडामेंटली एक इंक्यूबेशन सेंटर में क्या होना चाहिए इसके ऊपर मैं आपसे बातचीत कर सकता हूँ. सो बेसिकली सबसे पहले एक इंक्यूबेशन सेंटर में आइडिया स्टार्टअप्स होने चाहिए. दूसरा, जॉकी के ऊपर में और हॉर्स दोनों के ऊपर में काम करने का हमारे पास में रिसोर्सेज होना चाहिए. एंटरप्रेन्योरशिप ट्रेनिंग मेंटरिंग देने का हमारे पास में एक फ्रेमवर्क होना चाहिए, लोगों को हम तैयार कर सकें, अच्छा घुड़सवार बना सकें, वो अच्छे घोड़ों को खोजें और फिर स्टार्टअप में तब्दील होता है काम. सो मेंटरिंग ट्रेनिंग इज वन एलिमेंट. टैलेंट इज मोस्टली अबाउट द एंटरप्रेन्योर स्टूडेंट्स, वो होने चाहिए. तीसरे, स्टार्टअप्स में कन्वर्ट होगा ये हमारा, ये कुछ प्रयास हम करेंगे तो कुछ स्टार्टअप्स बनेंगे. उस स्टार्टअप को फिर कुछ डोमेन स्पेसिफिक मेंटरिंग की जरूरत होती है, कुछ हमको एंटरप्रेन्योर्स को साथ में जोड़ना होगा. ऐसा काम नहीं करना है कि जिसका एक्सपर्टीज पानी में तैरना है उसको बोला जाए कि तुम लोगों को हवा में उड़ना सिखाओ, नहीं संभव है. जिसका एक्सपर्टीज हवा में उड़ना है वही अगर सिखा कि हवा में क्या ऐसा उड़ना है तो अच्छा है. तो कुछ एंटरप्रेन्योर्स को आपको अपने साथ जोड़ना होगा जो कि इन स्टार्टअप्स को मेंटरिंग दे सके लोकली, बाहर से, जहां से भी. एक इंक्यूबेशन सेंटर में चाहिए होती है रिसोर्सेस. अगर टेक्निकल इंक्यूबेशन सेंटर है तो आपको कुछ टेक्निकल इक्विपमेंट्स लगेंगी, कुछ मशीनरी लगेगी जहां पे बच्चे कुछ एक्सपेरिमेंट्स करेंगे, नया कुछ बनाएंगे, और सम एक्सेस टू फंड्स. कुछ बहुत सी गवर्नमेंट की स्कीम्स है, ग्रांट स्कीम्स है, फंडिंग स्कीम्स है, सीट फंडिंग स्कीम्स है. तो ये फिर आप लोगों को कुछ फंडिंग स्कीम्स, कुछ गवर्नमेंट की ग्रांट्स के अंदर में अपने आप को रजिस्टर करवाना होगा. और आई थिंक मे बी स्ट्रेटेजी लेवल पे दो एंगल से देख सकते हैं. एक तो लोकल आपका जो क्षेत्र है पूर्णिया, वहाँ पर क्या जरूरत है, क्या वहाँ की वहाँ का एक्सपर्टीज क्या है, वहाँ पे स्पेशलिटी क्या है, उसके अराउंड या तो एक आप अपना फोकस ला सकते हैं इंक्यूबेशन सेंटर का, या दूसरा आपके कॉलेज में टेक्निकली कौन सी चीज़ों में आपको आगे बढ़ना है. सो देर कैन बी अ टेक्निकली फोकस इंक्यूबेशन सेंटर ऑल्सो, और देर कैन बी अ लोकल बिजनेस सेंट्रिक इंक्यूबेशन सेंटर ऑल्सो. तो ये आप ही लोग ही आपस में बैठ के चर्चा करके डिसाइड कर सकते हैं. बट बेसिकली इंटेलेक्चुअल इनपुट बहुत ज़रूरी है, टैलेंट बहुत ज़रूरी है, और थर्ड काइंड ऑफ रिसोर्सेज. तो ये तीन बेसिक पिलर्स हैं जो एक कोई भी इंक्यूबेशन एक्टिविटी को लगेंगे. थैंक यू वेरी मच सर. थैंक यू. As we are in short of time, now I request different startup cell to please raise your hand virtually if any student want to ask any questions from different startup cells. I request to all the startup cell, if any students are having any question, they can ask by raising their hands virtually.
There's a question from Startup Cell PC Purnia. Hello, good morning, sir. I'm Kumar Swam from PC Purnia. So my question is that, how do you manage your work life and your startup? Okay. अच्छा सवाल है ओम, थोड़ा सा अच्छा विषय है क्योंकि जैसा मैंने बहुत शुरुआत में बोला था कि एंटरप्रेन्योरशिप इज अबाउट वे ऑफ लाइफ. सो जब आप इस तरीके की जीवन श्रेणी को अगर आप अपनाने का मन में एक थॉट लाते हैं, विचार लाते हैं, तो आपको उसकी तैयारी रखनी होगी. फॉर एग्जाम्पल, व्हेन आई स्टार्टेड माय एंटरप्रेन्योरियल जर्नी, the first one was a more of a collective entrepreneurial journey in an IT services, but the second journey when I started on my own, I made my 5 years, I think he was about 7 years, so I made my 7 year old son also part of my journey. Uske bina nahi ho sakta, ye ek jeevan shaili hai, ek jeevan jeene ka ek tarika hai. Aur शुरुआत में नहीं बोलूंगा, बट एंटरप्रेन्योरशिप में कहीं ना कहीं वो 10 to 5 वाला तो बिल्कुल भी प्रयोग नहीं कर सकते आप, उनके लिए नहीं है ये उन 1% लोगों के लिए जो शायद 10 to 5 में मैं अपने आप को नहीं देखते हैं. तो आपको अपने परिवार को साथ लेना होगा, उनको मालूम होना चाहिए कि आप क्या कर रहे हैं, उसके फायदे और नुकसान क्या होंगे. एक कलेक्टिव डिसीजन होना चाहिए जब आप किसी स्टार्टअप जर्नी में आगे बढ़ते हैं, फिर चाहे वो आपका पार्टनर हो, गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, वाइफ हो, जो भी हो, बट उसका आपके साथ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. दे हैव टू बी पार्ट ऑफ योर जर्नी, बिकॉज अदरवाइज ये वर्क लाइफ बैलेंस के स्ट्रगल में आप बहुत ज़्यादा संकट में जाओगे मेरे दोस्त. ये वर्क लाइफ बैलेंस वाला सवाल ही नहीं आना चाहिए. अगर आपका पार्टनर अगर आपके साथ है तो ये सवाल ही नहीं आएगा. फिर भी यस, मुश्किल होता है क्योंकि आपका बहुत समय जाएगा शुरुआत में, आपका बहुत एफर्ट जाएगा, और ये एफर्ट जाए, और कहीं ना कहीं एक चीज का एक आपको फायदा भी है, कुछ समय के बाद आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी भी बहुत मिलती है. आप इंडिपेंडेंट और लिबरल जो कहते हैं ना, मैं You can enjoy your freedom and liberty also after few years. तो वो भी बहुत फायदा है. कुछ सालों के बाद आप बहुत freedom अनुभव करते हो कि भाई ठीक है 15 दिन छुट्टी ले लो, चलो घूम के आएंगे. So all that you can do afterwards. आपको किसी से छुट्टी मांगनी नहीं पड़ेगी, आपको किसी के सामने अवकाश के लिए अर्जी नहीं देनी पड़ेगी. आप खुद अपने लिए अवकाश निर्धारित कर सकते हैं. पर शुरुआत में तो tough है, रात दिन आपको लगाने होते हैं. शायद आप अपने फैमिली को संडे मूवी ना दिखा पाओ, शायद आप शुरुआत के कुछ साल आप कुछ शायद वेकेशंस पे ना जा पाओ. तो ये सब तो अपने मन की तैयारी रखनी है. बट मेरा उसमें यही एक निवेदन रहेगा कि अपने परिवार को अपने एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी का हिस्सा बनाइए, उनको मालूम होना चाहिए. दे शुड एब्सोल्युटली बी पार्ट ऑफ इट, दे शुड नो इट कि वॉट यू आर डूइंग, वाई यू आर डूइंग, उसके क्या प्लस है, क्या माइनस है. सो डेट प्लस के लिए भी उनकी तैयारी रहे और माइनस के लिए भी उनकी तैयारी रहे. ठीक है, थैंक यू सर. थैंक यू, थैंक यू सर. इफ देयर इज एनी अदर क्वेश्चन यू कैन आस्क. इज देयर इज एनी अदर क्वेश्चंस दैट कैन बी आस्क्ड? I think, sir, there is no other question to be asked. Thank you, sir. This was such an intellectual session. Thank you, sir. Thanks a lot. It's time to invite our next guest speaker, Mr. Manish Kumar Ranjan, sir. He is the trailblazer in the startup ecosystem, serving as a pivotal figure in the startup support unit, Startup Bihar.
His dedication and commitment to foster entrepreneurship have made a profound impact on the startup landscape. The stage is all yours, sir. Okay, thank you so much, sir, and especially thanks for the Deepak sir for your lemon ideas and आपने काफी अच्छी तरह से entrepreneurship journey को idea to executions में काफी remarkable advice के साथ आपने बताया सभी को and then respectively team Shubham and then startup cell Purnia BAU Shabor एंड रिस्पेक्टिव जितने भी स्टार्टअप सेल्स आज ज्वाइंड है सो वेरी हैप्पी टू अनाउंस कि आप सभी ने काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव लिया है और जो स्टार्टअप जर्नी के बारे में जो रूट लेवल तक हम लोगों की जो एक पहल है उसको आप लोगों ने एक अलग स्टेप तक आप लोगों ने लिया है और बाकी हर एक इशूज को आप लोगों ने एंटरप्रेन्योरशिप को और आइडियाज के रूप में आप लोगों ने बताया है और हम सब की जो हर एक मंथ की जो जर्नी रहती है आप लोगों के हर एक डिस्ट्रिक्ट में उन सभी में आप लोगों ने एक नए स्टेप्स लाए हैं सो बेसिकली फॉर अभी हम लोगों ने स्टार्टअप बिहार में 586 स्टार्टअप्स को रजिस्टर्ड किए हैं जिसमें से एक रिमार्केबल जर्नी है हमारे पास जो कि सिर्फ और सिर्फ वेमेन लेड स्टार्टअप्स के लिए है जो कि 86 वेमेन लेड स्टार्टअप्स हमारे स्टार्टअप बिहार में है तो आई थिंक जोरदार एक बार क्लैप होने चाहिए जो भी हमारे पास वेमेन लेड स्टार्टअप्स हैं जो इन जर्नी में साथ दे रही है हम लोग के साथ साथ ही साथ अभी पूरे ऑल ओवर बिहार में 43 स्टार्टअप सेल्स रन कर रहे हैं फंक्शनली और इसके साथ एक और भी न्यूली जो एडेड हुए हैं इंक्यूबेशन सेंटर्स सो 22 इंक्यूबेशन सेंटर्स ऑल ओवर बिहार में आप लोगों के हेल्प और सपोर्ट्स के लिए जो किसी भी सेक्टर्स के हो एग्जैक्टली होता क्या है कि बिहार के जब भी हम एंटरप्रेन्योरशिप और आइडियाज या फिर बिजनेस के बारे में सोचते हैं तो किसी ना किसी एक सेगमेंट की ओर जाता है किसी ना किसी एक सेक्टर की ओर जाता है बट ये जो इंक्यूबेशन सेंटर्स या फिर जो हमारे पास जितने भी एप्लीकेशंस आए 10,000 प्लस एप्लीकेशंस हम लोगों ने अभी तक इवेलुएट किए हैं स्टार्टअप आइडियाज को जो कि हर एक सेक्टर से है ये बिल्कुल भी हम लोग डिनाइड करेंगे कि अगर कोई भी कहे कि हमारा जो भी स्टार्टअप आइडियाज आ रहे हैं सिर्फ और सिर्फ एग्री बेस्ड आ रहे हैं या फिर किसी स्पेसिफिक रिलेटेड आ रहे हैं हमारे पास सारे सेक्टर्स के आइडियाज आ रहे हैं और सभी सेलेक्ट हो रहे हैं हर एक आइडियाज में सो रिसेंटली 31.80 करोड़ जो फंड है जो स्टार्टअप्स को दिया गया है और साथ ही साथ एक जीरो लैब है जो आप सभी लोग अवेयर होंगे इस जीरो लैब से कि अगर आपके पास सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट है अगर आपको समझ नहीं आ रहा है कि मुझे क्या करना है कैसे करना है तो जीरो लैब में आपको हैंड होल्डिंग होता है उसका नाम ही जीरो लैब है सो आप उन्हें वहां पर जाएंगे आप जिस फील्ड से हैं जिस सेक्टर से हैं उसे आप वहां पे आप बताएंगे और वो आपके आइडिया से एग्जीक्यूशन तक आपके पीपीटी में पीपीटी को किस तरह से बनाना है एक सेकेंड ओके सो साथ ही साथ जीरो लैब की इंटरेस्टिंग जर्नी भी है आप लोगों के साथ और स्टार्टअप्स में सबसे बड़ी इश्यूज आती है कि अगर हम कुछ स्टार्ट करने जाते हैं तो हमें बहुत बड़े कैपिटल की जरूरत पड़ेगी बहुत जगह पे हम सभी को पता है अगर हम लोग पहले के बारे में जाने तो पहले बिजनेस स्टार्ट करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल था माइंड में ही जाता था कि बिजनेस कैसे स्टार्ट करेंगे बहुत सारे लोग आपको रोकने के लिए आ जाते थे पहले ही बट स्टार्टअप वेब और स्टार्टअप जर्नी पिछले दिनों से हम लोग कुछ इतना देख पा रहे हैं इतने सपोर्ट्स हैं कि स्टार्टअप चालू करना मुश्किल नहीं रहा बट स्टार्टअप को चालू रखना मुश्किल है सो जिस तरह से हमारे साथ अभी जुड़े हुए हैं दीपक सर जो लोग आपके जर्नी को कंसिस्टेंस बनाए रखते हैं अपने एडवाइजरीज के थ्रू और मेंटोरशिप के थ्रू सो
ये इनक्यूबेशन सपोर्ट्स में आप सभी लोगों को सारे सपोर्ट्स मिलते हैं। जैसे आप सभी को पता है कि 10 लाख रुपीज आप लोगों को मिलते हैं 10 ईयर्स के लिए 0 इंटरेस्ट पर, सिर्फ और सिर्फ ये सीड फंड है। अगर कोई अच्छा एंटरप्रेन्योर अगर स्टार्टअप बिहार में रजिस्टर्ड होता है तो उनके पास 75 लाख तक की पूल क्रिएट की गई है, जो लोग वर्किंग है, जो लोग वर्क करना चाहते हैं, और 75 लाख तक आप सिर्फ एक प्लेटफॉर्म से अवेल कर सकते हैं अपने स्टार्टअप को आइडिया से एग्जीक्यूशन तक पहुंचाने के लिए। इसके बाद में अगर आपको इससे एक्स्ट्रा स्केल करने के लिए अगर आपके पास ये आ जाते हैं कि अभी मैं स्केलिंग मोड में जाना चाहता हूँ, तो हर एक 3 मंथ्स पे स्टार्टअप बिहार डिपार्टमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज एक इवेंट ऑर्गेनाइज कराती है, इंडस्ट्री कनेक्ट कराती है, इन्वेस्टर मीट कराती है, जिसमें हम लोग वेंचर कैपिटलिस्ट और एंजल इन्वेस्टर्स को आप लोग के सामने हम लोग प्रेजेंट कराते हैं, ताकि आप लोग एक पूल पर आए और अपने राइट पार्टनर। एग्जैक्टली होता क्या है कि स्टार्टअप्स की जो जर्नी है वो सिर्फ और सिर्फ अगर अभी हम लोग देखें तो वैल्यूएशन के पीछे भाग रही है, सिर्फ और फंडिंग फंडिंग फंडिंग। सो जो नए स्टार्टअप है उनके लिए उनका मिशन और गोल जो है बदल जाता है। पहले होता है कि मुझे इस सेक्टर में इस सोल्यूशन को, इस प्रोडक्ट को बढ़ाना है, और उनका जो विजन और गोल होता है उस प्रोडक्ट को कितना सिंपल वे में लोगों तक पहुंचाना है। बट जब कभी भी आपको एक भी फंडिंग मिलती है उसके बाद आपका गोल हो जाता है मुझे दूसरा फंडिंग ऐसे लेना है। सो आप सभी लोग फंडिंग के चक्कर में अपने जो आपके प्रोडक्ट है, क्वालिटी है, एक एंटरप्रेन्योर्स की हमेशा फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए वो प्रोडक्ट को कितना बेटर पे बेटर किया करे। हम लोग के पास बहुत सारे केस स्टडी हैं, जैसे आप लोगों ने नोकिया का केस स्टडी आप लोगों ने देखा होगा। इतनी बड़ी कंपनी अपने टाइम टू टाइम अपडेशंस नहीं रहने की वजह से भी आज नोकिया बाकी के मोबाइल सेक्टर्स में पीछे हो गई है। सो एक एंटरप्रेन्योर्स के लिए हमेशा फर्स्ट प्रायोरिटी होना चाहिए कि आप जिस सोल्यूशन को ला रहे हैं उस सोल्यूशन को आपसे बेहतर और कोई नहीं बना सकता, अपडेट कर सकता। जैसे कि सर ने भी बताया कि ये सिर्फ आप में क्वालिटी है। और अभी रिसेंटली हम लोगों ने IIM बोधगया में यस जो सबमिट हुआ था वहां पे क्वेश्चन आए थे हमारे पास सेम, कि स्टूडेंट्स को लगता है कि हमारी जो आइडिया है अगर हम सबमिट करेंगे बताएंगे तो हमारे आइडिया कोई दूसरे लोग चुरा लेंगे और कोई दूसरे प्रेजेंट कर देंगे, जैसे कि सर ने भी प्रीवियस सेशंस में भी बताया था। सो ये पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि आपके जो आइडिया है इनोवेशन आइडिया पे आपसे ज्यादा कोई बिलीव नहीं करता। एग्जैक्टली आपसे ज्यादा कोई बिलीव नहीं करता, तो आपके आइडिया पे आपसे ज्यादा काम कोई नहीं कर सकता और आपसे बेटर एग्जीक्यूशन कोई और नहीं कर सकता। तो इस चीजों को भी आप लोग को छोड़ करके अपने आइडियाज को आगे लाना है। आपके पास जो भी आइडियाज है पहला आइडिया ही आपका परफेक्ट आइडिया नहीं होगा, इसलिए आपके पास जो आइडिया है उस पर वर्क कीजिए, फेल होना कोई बुरी बात नहीं है, दूसरे आइडियाज को लाइए और आगे बढ़िए। और इसके साथ आगे आपकी जर्नी को आगे बढ़ाते रहनी है। आप एक बार फेल हो जाते हैं तो आपको रुकना नहीं है। बहुत सारे चीजें बहुत सारे हैं कि एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी आसान होती नहीं है, बट आप बनने भी तो जा रहे हैं एक एंटरप्रेन्योर, तो आप जो आपने जो मिशन जो आपने विजन चूज किया है वही आपने बड़ा चूज किया है, तो जर्नी आपकी आसान कैसे होगी, राइट? तो आपको डेडिकेशन के साथ लगे रहना है। अभी आपके पास जैसे मैंने स्टार्टअप को चालू करना कोई बड़ी बात नहीं, चालू रखना बड़ी बात है। तो अपने सेशंस के दौरान जितने भी आसपास के इवेंट्स हो रहे हैं या फिर आपसे रिलेटेड सेक्टर स्पेसिफिक, सभी सेशंस के बारे में मैं नहीं कहूंगा, उन सभी में अपने आप को ऐड कीजिए और एक एंटरप्रेन्योर्स के लिए, एक बिजनेसमैन के लिए योर नेटवर्क इज योर नेटवर्थ। सो इसे आप बढ़ाइए कंटिन्यूसली और आप देखेंगे कि आप जिस सेक्टर में आप जहां पे पाना चाहते हैं, आप जहां जाना चाहते हैं, वहां से बहुत बड़ी चैन आपको मिल सकती है, जिससे आप काफी इजीली स्केल कर सकते हैं अपने बिजनेस आइडियाज को, राइट? सो हमारी जो हम सबकी जो SSU टीम के द्वारा आप लोग देख पा रहे हो कि हर एक मंथ में हर एक डिस्ट्रिक्ट में विजिट किया जाता है। आप लोग स्टार्टअप सेल से जुड़े हुए हैं, जो स्टार्टअप्स के बारे में पॉलिसीज के बारे में है वो लोग ऑलरेडी आप लोग प्रेजेंटेशंस के थ्रू जानते हैं। आज हम लोग आप लोग के पास अगर कोई स्पेसिफिक क्वेश्चंस होंगे रिलेटेड जो आपको क्लियर करने होंगे तो उस चीज के ऊपर आज की मीटिंग में हम लोग सेशंस में हम लोग ज्यादा ध्यान देंगे और उसको हम लोग क्लोज करेंगे, ठीक है? सो थैंक यू फॉर दिस सेशन और काफी अच्छा लगा टीम शुभम।
कि आपकी टीम ने काफी अच्छा वर्क किया है कि सभी स्टार्टअप सेल्स को एक प्लेटफॉर्म दिया है ताकि जो जो हमारे नए मेंटर्स होते हैं बाहर से आउट बुला करके आप लोग इनको डेप्थ नॉलेज देते हैं। तो दीपक सर का भी काफी रिमार्केबल स्पीच रहा है और हम लोग कोशिश करेंगे जब भी इंडस्ट्री डिपार्टमेंट्स के द्वारा कोई नेक्स्ट इवेंट्स हो तो हम लोग एक बार प्रेजेंट करें और फिजिकली सर से मीटअप कराएं और आप सभी के क्वेश्चन और आंसर्स हम लोग फिजिकली सॉल्व कराएं सर के द्वारा। सो थैंक यू सो मच। और अगर आप लोग के पास कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस हैं तो हम लेना चाहेंगे, आपके क्वेश्चंस को सॉर्ट आउट करना चाहेंगे, क्योंकि हमें सबसे ज्यादा मजा स्पीच देने में नहीं आता, आपके क्वेश्चंस और डाउट क्लियर करने में आता है। सो जहां आप फंस रहे हैं, बहुत सारे लोगों को एक छोटी सी प्रॉब्लम फुल स्टॉप बन जाती है, बल्कि वो फुल स्टॉप है ही नहीं। तो अगर ऐसे ऐसे क्वेश्चन है आपके पास तो आप लोग अब हमसे पूछ सकते हैं और हम सभी पैनलिस्ट आपके आंसर्स करेंगे और आपका वो फुल स्टॉप हम लोग वो फुल स्टॉप्स को हटाएंगे और आपको आगे बढ़ाने में मदद करेंगे किसी भी टाइप के क्वेश्चन। थैंक यू सो मच। थैंक यू सर। Thank you, sir, for gracing us with such an valuable words. Now, the stage is set to welcome the driving force behind today's session, the founder of HealthCred and Startup Zone, Community Ambassador of Bihar Region for Lemon School of Entrepreneurship, Mr. Prince Shubham, sir. Before I proceed, मैं मनीष सर से रिक्वेस्ट करूंगा कि स्टार्टअप बिहार के बेनिफिट्स पे आप एक बार चर्चा कर दें, स्टार्टअप बिहार क्या क्या ऑफर करी ताकि स्टूडेंट को एक आइडिया लगे अपार्ट फ्रॉम द सीड ग्रांट, उसके अलावा पेटेंट वगैरह पे आप एक बार बोल दें। श्योरली। सो जो स्टार्टअप्स के बेनिफिट्स के बारे में मैं आपको स्टार्टिंगली मैं बता दूं कि स्टार्टअप में अगर आप अप्लाई करते हैं तो सबसे पहले आपको 10 लाख की सीड फंड मिलती है जो कि कैटेगरी दो कैटेगरी में डिवाइड होती है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ आइडिया बेसिस पर अप्लाई कर रहे हैं, ये बाकी स्टेट से का क्यों अलग है इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताऊं। अगर किसी और स्टेट में अगर आप अप्लाई करते हैं आइडिया को तो आपको पहले कंपनी रजिस्टर्ड करना होता है, कंपनी रजिस्टर करने के बाद ही आप अप्लाई करेंगे। बट यहाँ की जो पॉलिसी है आपको आइडिएशन पे फंडिंग देती है। अगर आपके पास इनोवेटिव आइडिया है तो आप आइडिएशन आइडिया सबमिट कीजिए, सेलेक्ट होइए और उसके बाद आपको कंपनी फॉर्म करनी है, उसके बाद आपको उसके ऊपर वर्क करना है। ये सबसे एंटरप्रेन्योर्स के स्टूडेंट्स के लोगों के कि हमें पहले कंपनी बनानी होगी फिर अप्लाई करनी होगी, बहुत सारे खर्चे हैं, बहुत सारे एक्सपेंसेस हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप सिर्फ आइडिया पे यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं और उसके बाद अपनी कंपनी को बना सकते हैं। और बाकी की स्कीम्स के चक्कर में बहुत सारे लोग क्या होते हैं कि स्टार्टअप्स के स्कीम्स को भी स्टार्टअप्स की योजना को भी सेम समझते हैं कि जीएसटी बनाना होगा, कंपनी अकाउंट खुलाना होगा, बहुत सारा प्रॉब्लम है। ऐसा कुछ नहीं, स्टार्टअप जो है सिर्फ इनोवेटर्स के लिए है, सिर्फ जो इनोवेटिव आइडिया और टेक रिलेटेड आइडियाज कर रहे हैं उनके लिए, ट्रेडिशनल बिजनेस से बिल्कुल अलग है, उनके लिए ये वेलकम करता है। अगर ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ नए स्टार्टअप्स को मिलेंगे, जो ऑलरेडी स्टार्टअप वर्क कर रहे हैं, लेस देन 10 ईयर है, उनका 100 करोड़ से कम का टर्नओवर किसी भी फाइनेंशियल ईयर में है, मतलब एग्जिस्ट नहीं किया है, तो वो लोग भी एलिजिबल है इस फंड को लेने के लिए। और वो डायरेक्टली कैटेगरी ए में जाते हैं और उनके लिए एग्जामिनेशन नहीं होती है, वो डायरेक्टली पिचिंग राउंड में जाते हैं। बट जो सिर्फ आइडिएशन में रहते हैं उन्हें पहले एक एग्जामिनेशन देना होता है और फिर पीआई राउंड में जाते हैं। जो कैटेगरी बी में आते हैं, जो एग्जामिनेशन देते हैं और फिर पीआई राउंड में जाते हैं, उनके लिए फर्स्ट ट्रांच जो है 4 लाख रुपए पहला सेक्शन किया जाता है, उसके बाद सेकंड ट्रांच के लिए उनकी फिर से पिचिंग होती है और उन्हें 6 लाख रुपए फिर दिया जाता है। जो कैटेगरी ए में ऑलरेडी बिजनेस कर रहे हैं वो अगर सेलेक्ट होते हैं तो उन्हें एक बार में 10 लाख रुपए दिया जाता है। अपार्ट दिस, अगर आपके पास स्किल करने के लिए अगर आप कहीं और से फंडिंग नहीं ले पा रहे हैं तो स्टार्टअप बिहार ने एक नई पोस्ट सीड फंड की स्कीम की योजना भी शुरू की है जिसमें आप 15 लाख रुपए और ले सकते हैं डिपार्टमेंट से। इसकी कूलिंग पीरियड है 3 महीने की, 3 महीने के बाद आप 15 लाख रुपए और ले सकते हैं डिपार्टमेंट से अपने स्टार्टअप्स को स्केल करने के लिए। इसके बाद अगर बहुत सारे स्टार्टअप्स को ये फंड्स बहुत ही जो वर्क कर रहे हैं रियली में उनके लिए बहुत ही कम होता है ये फंडिंग, ये पैसा जब बिजनेस पैसे की ही बात है। सो इसके अलावा स्टार्टअप में मैचिंग ग्रांट की भी सुविधा दी जाती है।
अगर आप किसी सेबी रजिस्टर्ड इन्वेस्टर से कोई फंड लेते हैं तो अप टू 50 लाख, अगर आपने 50 लाख रुपए कहीं से अरेंज किए हैं किसी सेबी रजिस्टर्ड से, तो 50 लाख रुपए स्टार्टअप बिहार भी आपको मैच करती है और आपको ग्रांट देती है आपको इसको स्केल करने के लिए। अगर हम ओवरऑल देखें, अगर हम लोग ऐड करें तो आपका ये जो स्टार्टअप का पूरी फंडिंग हो जाती है वो 75 अराउंड हो जाती है। इसके साथ साथ आपको एक्सेलरेशन प्रोग्राम के लिए 3 लाख रुपए तक आपको सेपरेट दिया जाता है अगर आप कोई भी एक्सेलरेशन प्रोग्राम ज्वाइन करते हैं, जो कि SOP आपको आप लोगों को पोर्टल पे मिल जाएगी। अगर जो रिक्वेस्ट करेंगे तो हम लोग उन्हें डायरेक्टली प्रोवाइड भी करा देंगे। अगर आप किसी भी एक्सेलरेशन प्रोग्राम में ज्वाइन करते हैं तो 3 लाख रुपए तक गवर्नमेंट जो है उनकी एक्सेलरेशन फी जो है खुद वेयर करती है, रिमबर्स कर देती है। इसके अलावा आप लोगों के लिए बेनिफिट्स है कि अगर आप कोई भी IPR रजिस्टर्ड करते हैं तो IPR रजिस्ट्रेशन का जितनी भी फी है वो गवर्नमेंट आपको रिइंबर्समेंट कर देती है। इसके साथ साथ अगर आपको किसी भी ट्रेड फेयर, जिस तरह से आप लोग देख पा रहे होंगे कि अभी महाकुंभ दिल्ली प्रगति मैदान में 18 से 20 होने जा रहा है, तो ऐसे जो बड़े बड़े फेयर्स होते हैं, प्लेटफॉर्म्स होते हैं, तो स्टार्टअप्स को वहां पे जाने का मौका मिलता है और उस स्टेज का वहाँ के जो स्टॉल्स एंड ऑल सारे चीजों के जो एक्सपेंसेस होते हैं वो डिपार्टमेंट वेयर करती है, आप लोगों को सुविधा देती है हर एक प्लेटफॉर्म पे पूल पे जनरेट करने के लिए। इसके अलावा अगर आपके आसपास कोई और दूसरी क्यूरीज आती है, जैसे कि आपको एक्सपोर्ट करना है या फिर आपने कहीं दूसरे जगह पे किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन में आपने बिजनेस कर रखा है, आपका वहां से पेमेंट फंसा हुआ है, पेमेंट नहीं आ रहा है, इन सभी चीजों के प्रॉब्लम्स को भी डिपार्टमेंट अपने हैंड से इनिशिएट लेती है और आपको क्लियर कराती है। साथ ही साथ अगर आप और भी किसी बिजनेस का, स्कीम्स का, योजना का अगर लाभ उठाते हैं तो डिपार्टमेंट की तरफ से जो टीम है आपको जाकर के आपको सपोर्ट करती है। हर एक वीक में, फ्राइडे का हर एक वीक में आपका बैंकर्स मीट होती है यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज इंदिरा भवन में, जो कि सनी सचिवालय में होता है। सो वहाँ पे जितने भी स्टार्टअप जो बैंक से लोन लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं वहाँ से, ताकि अलग अलग टाइम, हर एक टाइम में मतलब आप लोग अप्रोच भी कर सकते हैं कि मुझे किस बैंक से लेना है। हर एक बैंक को यहाँ पे बुलाया जाता है अलग अलग शेड्यूलिंग्स में, और वहां पे भी आप अप्रोच कर सकते हैं। तो बहुत सारे सुविधाएं हैं जो कि शॉर्ट टाइम में आपको यहाँ पे नहीं ये कर पाऊंगा, बट हम लोग आपको एक पॉलिसी, जो लोग भी इसमें जुड़े हुए हैं, एक बार मैं फिर से सारे बेनिफिट्स को आप लोगों को मैं सेंड करा देता हूँ और रीड आउट केयरफुली। और अगर आपको लगता है कि इसमें से किसी के लिए भी आप एलिजिबल हैं तो ग्रैप इट, हरी अप, और हम लोग वेट कर रहे हैं आप लोगों के लिए कि आप लोग जितना जल्दी आप अवेल कर पाए सभी स्टार्टअप्स के फैसिलिटीज को। तो थैंक यू। थैंक यू सर, आपने पॉलिसी पे बोला, जिन्हें जो भी डाउट होगा उनका डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है, यू कैन रीच आउट टू योर रिस्पेक्टिव कोऑर्डिनेटर्स, वो आपको फुल इंफॉर्मेशन देंगे। थैंक यू दीपक मनेरिया सर कि आप एक बार मेरे बोलने पे आप आ गए। मैं लेमन आइडियाज के साथ एंटरप्रेन्योर सीजन 7 से हूँ। इंटरप्रेनर्स के बारे में मैं बता देता हूँ, जो है ग्लोबल बिजनेस इवेंट है, बिजनेस प्लान इवेंट है, कंपटीशन है। जैसा मैं पहले भी बहुत सारे जो स्टार्टअप सेल्स के साथ मैंने कनेक्ट करा है, वहाँ भी मैंने बोला है आपके पास आइडिया है तो आइडिया को बस रख तो नहीं होगा, एक बार आप चेक करें कि वो आइडिया वैलिडेटेबल है या भी नहीं है। और वो वैलिडेटेबल कैसे होगा, आप खुद फील्ड पे उतरेंगे, आप ट्राई आउट करेंगे, कंज्यूमर का आपको इंटरेक्शन होगा, कंज्यूमर से आपको सेटिस्फेक्शन अगर मिलता है तो वो आइडिया वैलिडेट हो सकता है, आप उसे उतार सकते हैं। और एक और तरीका है, जो इस तरह के जो बिजनेस प्लान इवेंट्स होते हैं, वहाँ कॉम्पिटिशन्स होते हैं, वहाँ आप जो है अपने आइडियाज़ को डाल सकते हैं। जिस टाइम मैंने एंटरप्रेन्योर सीजन 7 में अपना आइडिया दिया था, हम लोग उस टाइम में आइडिएशन स्टेज में थे और हमारा टीम का नाम था फ्लैप, तो उस टाइम हम लोग टॉप 25 स्टार्टअप आइडियाज में हम लोग सेलेक्ट हुए थे। उसी टाइम सर से भी इंट्रैक्शन हुआ था, गपशप सेशन सर का होता है, वहाँ सर से बहुत सारा मेंटरशिप हमें मिला, जहाँ हम गलत थे वहाँ सर ने सुधारा, हिज लाइक गार्जियन टू अस, टू आर स्टार्टअप। थैंक यू सर, एक बार आपने बोलने पे आप आ गए, आपने इतना टाइम दिया। फिर मैं मनीष जी को थैंक यू करना चाहूँगा,
वो भी एक बार ही बोलने पे, जो स्टार्टअप सपोर्ट यूनिट स्टार्टअप बिहार डिपार्टमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज से है, वो इतने बिजी स्केड्यूल में भी वो आ गए। थैंक यू मनीष सर, इतना टाइम आपने भी दिया। और डीआईसी पूर्णिया से, जिला उद्योग केंद्र पूर्णिया से संजय सर ज्वाइन हुए हैं, और भी जीएम ज्वाइन करने वाले थे डीआईसी से, लेकिन जो है वो जीएम थोड़ा बिजी चलते हैं आजकल, तो क्योंकि उद्योग वाला जो पहले सिस्टम था उससे बहुत बेहतर हुआ है बिहार, तो जीएम साहब तो नहीं आ पाए, लेकिन संजय सर आए हैं। ही ऑलवेज पुश आर स्टार्टअप फॉरवर्ड। कल भी डीएम कुंदन कुमार सर पूर्णिया के साथ में हमारी मीटिंग हुई थी, तो उन्होंने हमें प्रमोट करा था, पिच करवाया, और डीएम साहब का हमें सपोर्ट भी मिला था। तो थैंक यू संजय सर, सारे स्टार्टअप कोऑर्डिनेटर्स को भी हम थैंक यू कहना चाहेंगे कि आप इतना टाइम दिए। कॉलेज लाइफ जो है बहुत अच्छा पीरियड होता है ये सब चीज़ ट्राई आउट करने के लिए। आप यहाँ पढ़ने के लिए आए हैं, अंडर ग्रेजुएट हैं आप, तो आप नई नई चीज़ें को ट्राई आउट कीजिए। क्यों कॉलेज लाइफ बेहतर होता है? बिकॉज यू हैव लॉट ऑफ इंथुसियाज्म इन दिस पीरियड। आप बहुत एनर्जेटिक होते हैं, आप नई चीज़ें ट्राई आउट करते हैं, तो आपको कोई मतलब जो है फैमिली का या किसी और चीज़ का बंदिश नहीं है कि आप नहीं कीजिए। आपको प्रेशर है फैमिली का, जैसा सर बोल रहे हैं, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड पति पत्नी परिवार, इसका तो कोई प्रेशर नहीं है। आप ट्राई आउट कर सकते हैं चीज़ों को, या तो आप कुछ बेहतर सीखेंगे, यू विल लर्न समथिंग, और यू विल फेल। और फेल मैं उसे नहीं कहता हूँ, आई कॉल इट एज टेकिंग अ लीप टूवर्ड्स बिल्डिंग समथिंग टूवर्ड्स ग्रोथ ऑफ योर पर्सनल बींग। सो आप ट्राई आउट कीजिए, आपको एम्पल अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज मिलता है कॉलेज लाइफ में, यू गेट लॉट ऑफ मेंटोरशिप एडवाइजरी, बहुत सारे फैकल्टी मेंबर्स हैं, आप कॉलेज के जो रिसोर्सेज हैं उसे यूज कर सकते हैं। तो वो सारी चीज़ें हैं कॉलेज लाइफ में। ट्राई आउट मेरे हिसाब से एक बार तो करना ही चाहिए बस, क्यों हर कॉलेज लाइफ में हर जो स्टूडेंट्स होते हैं वो तीन चार ग्रुप बना करके बोलते हैं कि स्टार्टअप कर लेंगे, स्टार्टअप कर लेंगे, तो बस बोलने से नहीं होगा, एक बार ट्राई कीजिए। और प्रॉब्लम्स चारों तरफ हैं, प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई करके उससे एक सॉल्यूशन निकालना, वही बिजनेस है, वही स्टार्टअप है। और अगर आप प्रॉब्लम सही से समझ रहे हैं और सॉल्यूशन सही से बना रहे हैं, उसके बीच में जो मार्जिन निकल रहा है, आप बन गए, आप एंटरप्रेन्योर बन गए। लेकिन अगर आप एक झिझक जो रहता है, ये मतलब जो है कि क्या मैं करूँ, लोग क्या कहेंगे वगैरह, क्योंकि मैं देख रहा हूँ बहुत सारे लोगों ने कैमरा ऑन नहीं किया है, तो वो जो एक झिझक है कि क्या बाकी क्या सोचेंगे ऐसा कुछ, तो वो एक ही लाइफ है भाई। अगर रिस्क नहीं ले सकते हो तो झिझक भी मत रखो, अपने लिए एटलीस्ट खड़ा रहो, लोग कोई आपके लिए खड़ा नहीं होगा। जब आप ग्रेजुएशन पास कर जाते हो, लाइफ में आपको कैरियर का टेंशन रहेगा, तो एक अपॉर्चुनिटी आपको विद इन कॉलेज मिल रहा है। अगर आप यहाँ से सक्सीड कर जाते हो, कुछ बेहतर क्रिएट कर लेते हो, तो आपको किसी और के पास जाना नहीं पड़ेगा एम्प्लॉयमेंट के लिए। आप खुद योर सेल्फ एम्प्लॉयड, और आप दूसरे को भी एम्प्लॉयमेंट दोगे। तो ये सारी चीज़ें, इनकेस आप फेल भी होते हो तो ऐसा नहीं है कि, अगर मान के चलिए कि जब मैं अपना जर्नी बताता हूँ, जब हमने शुरुआत की थी तो हमें भी डर था, अभी भी डर होता है, डर होना अच्छी बात है कि आप कुछ बेहतर कर रहे हो तो डर होगा। लेकिन जो आपका पैशन है, जैसा सर ने भी बताया, अगर आप पैशनेट हो कोई भी चीज़ करने के लिए, तो वो डर को ओवरकम कर जाता है, तो वो डर ऑब्वियसली ख़त्म हो जाएगा। अगर आप फेल भी कर रहे हैं तो आप कुछ जो भी चीज़ सीखे हुए हैं आपको उससे बेनिफिट मिलेगा। आप उसी स्ट्रीम के जो भी कंपनी है आप उनको रीच आउट कर सकते हैं, वहाँ आपको एम्प्लॉयमेंट मिल सकता है। लेकिन रिस्क लीजिए, अगर आप खुद कुछ सेटअप कर सकते हैं तो फिर वो बेहतर होगा। और स्टार्टअप बिहार अभी जो है बहुत ज़्यादा इस फील्ड में वर्क कर रहा है, जितने रिस्पेक्टिव DICs हैं, स्टार्टअप सेल्स हो गए, कोऑर्डिनेटर्स हो गए, तो वो सब बहुत अच्छा वर्क कर रहे हैं। स्टार्टअप जोन जो है अभी अभी हमारे अंदर में जो हम लोगों ने जो है मेंटोर हम लोग कर रहे हैं 12 स्टूडेंट बडिंग एंटरप्रेन्योर्स को, जिसमें से 3 कंपनीज बन चुकी है। और बहुतों के मन में हुआ कि आपका तो खुद का कंपनी है, आप क्यों इन चीज़ों में पढ़ रहे हैं। तो ऐसा बात है कि मैं खुद जस्ट पास आउट हुआ हूँ, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हुआ हूँ पुणे इंजीनियरिंग कॉलेज से। तो जिस टाइम हमने शुरुआत की थी उस टाइम में वैसा कल्चर नहीं था, वैसे मतलब सपोर्ट करने वाले लोग भी हैं लेकिन डिमोटिवेट करने वाले लोग भी हैं।
तो मेरे माइंड में कहीं ना कहीं था कि जो मुझे कनेक्शंस नेटवर्क जो चीजें बनाने में 3-4 साल लगी वो मेरे जो भाई बंधु हैं उन्हें नहीं लगनी चाहिए, और थोड़ा बहुत भी इफ आई कैन कंट्रीब्यूट तो वो मेरे लिए सेटिस्फाइंग होगा दैट आई डिड समथिंग इन माय लाइफ। स्टार्टअप जोन के थ्रू, स्टार्टअप जोन शुरू करने का मोटिव ये था कि हम लोग जो है वेबिनार्स वगैरह करवाएं, जो भी मेरे नेटवर्क्स के कनेक्शंस के लोग हैं, इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स हैं लाइक दीपक मनीरिया सर, उनको उस प्लेटफॉर्म के माध्यम से लाएं और आपको एजुकेशनल जो है इंसाइट्स दिलवाएं। और इसके अलावा स्टार्टअप जोन के माध्यम से जो है हम लोगों ने 8 बच्चों को जॉब लगवाई है विद इन स्टार्टअप फ्रेटर्निटी कंपनीज, क्योंकि कंपनीज जब बनती है तो उन्हें टैलेंट्स चाहिए, और जब टैलेंट जो भी इस तरह के जो भी ऑर्गेनाइजेशन अगर आप उनके साथ जुड़े हुए हैं तो वो उनको इजी एक्सेस, जो ऐसे ऑर्गेनाइजेशन उन्हें इजी एक्सेस होता है उन स्टार्टअप कंपनीज के साथ में, तो आप उनके साथ में जुड़े रहेंगे तो आपको भी अच्छे मौके मिलेंगे कि आप उन्हें रिच उनके माध्यम से जो है कंपनीज को आप रीच आउट कर सकते हैं। और हम लोग फिलहाल 2 स्टार्टअप सेल्स को हम लोग पर्सनली देख रहे हैं, एक स्टार्टअप सेल पुणे और स्टार्टअप सेल सुपौल, उनके साथ में जो है हम लोगों ने सेमिनार्स भी, फिजिकल सेमिनार्स भी किया था। पार्टिकुलरली स्टार्टअप सेल पूर्णिया का मैं बताऊं तो वहां हम लोगों ने बहुत बच्चों को आइडिया रिफाइनमेंट को लेकर के भी हम लोग वर्क किए हैं, तो आइडिया रिफाइन वगैरह करने में भी स्टार्टअप जोन मदद करता है। और एक फिनटेक, एक बच्चा था स्टार्टअप सेल पूर्णिया से ही था, ही वॉज वर्किंग इन फिनटेक सेगमेंट, तो उन्हें एक वेल स्टैब्लिश्ड जयपुर बेस्ड कंपनी है उनके फाउंडर के साथ में हम लोगों ने मेंटरशिप सेशन वगैरह उनका करवाया था, एंड ही इज पर्सनली लुकिंग इनटू हिज आइडिया एंड एडवाइजिंग हिम। अपकमिंग वेबिनार्स, जो अपकमिंग स्टार्टअप जोन क्या क्या ला रहा है उस पर मैं बात कर लेता हूँ। एक तो पहले तो हेल्थ कार्ड अप्रैल में जो है, अपना जो हेल्थ कार्ड कंपनी है वो अप्रैल में इंटर्नशिप कम ट्रेनिंग अपॉर्चुनिटीज लाएगी। अपार्ट फ्रॉम दैट IPS विकास वैभव सर लेट्स इंस्पायर बिहार जो है उनके साथ मिल करके मई एंड या जून स्टार्ट में जो है हम लोग जॉब फेयर क्रिएट करना चाह रहे हैं। वी आर प्लानिंग ऑन टू क्रिएट जॉब फेयर जहाँ पे पार्टिकुलरली स्टार्टअप्स ही रहेंगे जिन्हें एम्प्लॉयमेंट चाहिए, मतलब जिन्हें जिनके पास वैकेंसीज हैं तो आप वहाँ रीच आउट कर सकते हैं। और स्टार्टअप जोन हैव प्लान्स टू क्रिएट 2 सेगमेंट्स, एक और रहेगा जिसके अंदर में हम लोग जो वेबिनार्स या सेमिनार्स करते हैं तो उसमें केस स्टडीज पे बात होगी, सेकेंड रहेगा जिसमें जो इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स हैं सच एस दीपक मनेरिया सर, उनको हम लोग लाएंगे और आपको इनसाइट्स दिलवाएंगे। और लेमन स्कूल ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप के साथ में हम लोग बात करेंगे कि कैसे हम लोग बिहार में और बेहतर एंटरप्रेन्योर इकोसिस्टम बना सकें, तो वो सारी चीज़ें हैं। और आगे चल के उस तरह का कुछ पिचाथोन आइडियाथोन टाइप इवेंट होगा जिसमें इन्वेस्टर्स को भी हम लोग लाने की कोशिश करेंगे कि अगर कोई रिफाइंड बिजनेस वर्क कर रहा है जो स्टार्टअप सेल्स के थ्रू निकले हुए हैं तो उन्हें इन्वेस्टर्स भी दिलाने में मदद करें। कुछ इन्वेस्टर्स हैं जो हमारे कनेक्शंस में जो कि दे आर इंटरेस्टेड टू ज्वाइन अस। ये सारी चीज़ें हैं और अगर किन्हीं के पास कोई डाउट्स वगैरह हो तो वो पूछ सकते हैं, अदरवाइज वी कैन रैप अप द सेशन। थैंक यू दीपक सर अगेन फॉर गिविंग अस सो मच टाइम। या थैंक यू प्रिंस, एंड इट वाज, आई वाज हैप्पी टू बी पार्ट ऑफ दिस इवेंट, एंड इनफैक्ट आपसे मुलाकात हुई बहुत सालों बाद तो वो एक मिलियन डेफिनेटली एक है, तो आई थिंक वी शुड श्योरली टॉक सेपरेटली एंड फिगर इट आउट हाउ बेस्ट वी कुड डू समथिंग फॉर बिहार। आई थिंक स्टार्टअप बिहार के साथ में भी जुड़ के हम कुछ कुछ चीजों के ऊपर, फॉर एग्जांपल एंटरप्रेन्योर बिहार एडिशन कुड डेफिनेटली बी वन थिंग व्हिच वी कुड डू। इट विल डेफिनेटली गिव अ वेरी ग्लोबल एक्सपोजर टू अ लॉट ऑफ स्टार्टअप्स। वी कुड लुक एट सम वेरी पावरफुल एक्सपीरियंशियल ट्रेनिंग बूट कैंप्स व्हिच कुड डेफिनेटली ब्रिंग अ लॉट ऑफ, ये जो अभी जो इन्होंने बात करी आइडिएशन स्टेज पे, सो देयर कुड बी अ लॉट ऑफ वर्क व्हिच वी कुड डू व्हिच कुड हेल्प people generate idea and then select the best idea which they could submit as part of the BR startup. So a lot of things, but I was happy. Thank you so much everyone here present here, and I enjoyed this interaction with you all. Thank you so much. Namaskar. Yes. Thank you sir. Thank you so much sir.
मनीष सर इज ऑल्सो हियर, तो सर हम लोग एक सेपरेट मीटिंग रख सकते हैं जहाँ स्टार्टअप बिहार से मनीष सर रहेंगे और आप रहेंगे, देन वी कैन फिगर आउट हाउ वी कैन मूव फॉरवर्ड. श्योर, थैंक यू. Thank you all the startup cell coordinators for joining us. It was a insightful session, and we can see how we can move forward through such webinars. Okay, then, Love Sina, wrap up. As we conclude today's program, I wanted to express my sincere gratitude to Mr. Deepak Manaria sir, Manish Kumar Ranjan sir, our Startup Zone presenter, representative from District Industry Center, and all representative of Vibrant Startup Cell. Each one of you fueling our startup spirit. This is not the end, but the dawn of our collective journey towards the excellence, and we will continue organize several events in future. So until our paths cross again, keep dreaming, keep creating, and have an absolute fabulous day. Thank you, everyone. Thank you. किसी स्टार्टअप सेल को अगर कोई डाउट वगैरह है, कुछ अगर उनके माइंड में है, दे कैन आस्क और वी कैन रैप अप नाउ. आई गेस नो वन हैज एनी डाउट्स. ओके देन, थैंक यू एवरीवन फॉर ज्वाइनिंग.